सामने लेकर आ रहे हैं। तो लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर, प्रेजेंटिंग इनक्रेडिबल मलकम फ्रॉम हरियाणा। जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए। म्यूजिक जी हाँ, जोरदार तालियां आ जाए। बहुत ही बेहतरीन प्रस्तुति यहां पर, बहुत ही खूबसूरती से मलखम का यहां प्रदर्शन किया, बहुत ही अमेजिंग परफॉर्मेंस यहां पर देते हुए हरियाणा को रिप्रेजेंट कर रहे थे मलखम, इनक्रेडिबल मलखम। जी हाँ, इंडियन ट्रेडिशन की जानी मानी डांस फॉर्म को बरकरार रखते हुए एक बहुत ही बढ़िया तरीके से बॉडी बैलेंसिंग दिखाया इनक्रेडिबल मलखम। लेडीज एंड जेंटलमैन, चलिए आपको सीधा आप लिए चलते हैं पंजाब, पंजाब। मुझे आवाज कम आई है, तो पंजाब की संस्कृति से आपको रूबरू कराने के लिए सीधे पंजाब का एक मशहूर लोक नाच जो कि पूरी दुनिया में फेमस है, पूरी दुनिया में अपनी कला के लिए जाना जाता है। आज एक सांस्कृतिक कार्यक्रम पंजाब राज्य की तरफ से
और आप मंच पे कॉस्ट्यूम्स को देख के समझ ही गए होंगे कितना धमाल होने वाला है। तो लेडीज एंड जेंटलमैन, दिल थाम के बैठिए, सीधा को लिए चल रहे हैं पंजाब, जहां पंजाब की माटी से आपको रूबरू कराएंगे, पंजाब की संस्कृति से आपको रूबरू कराएंगे, और पंजाब क्या लेके आया आपकी बार ये देखना अभी बाकी। लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर फॉर द फेमस डांस फॉर्म ऑफ पंजाब, भंगड़ा। पंजाब के रंग, पंजाब की संस्कृति की हमें छाप छोड़ने आज हमारे बीच में कलाकार। तो लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर प्रेजेंटिंग भंगड़ा। तन तन सतगुरु तेरा ही आसरा। साध संगत जी, अज दा जो जन्म दिहाड़ा डेरा सच्चा सौदा दी पवित्र धरती ते असी मना रहे हां। साध संगत जी, तुहानू पता ही है कि अज तक ना तो कोई एहो जी कलम बनी ते ना ही कोई कलाकार पैदा होया जो इस महान हस्ती दे इतिहास नू पूरा बयान कर सके। सो साध संगत जी, क्यों ना अज आपां श्री गुरु सर मोड़िया दी पवित्र धरती ते हजूर पिता जी दे बिताए हुए बचपन ते जवानी दे कुछ सुनहरे पल तुहाडे सामने पेश करदे हुए उस तों बाद अज दे सत रोजा मेले विच पहुंचांगे। आओ साध संगत जी, चलदे हां श्री गुरु सर मोड़िया दी पवित्र धरती ते जिथे निक्के नंबरदार दी पहली छटी मनाई गई। ਆਉਂਦੀਆਂ ਨਸੀਬਾਂ ਨਾਲ ਏ ਖੜੀਆਂ ਹੈ, ਆਉਂਦੀਆਂ ਨਸੀਬਾਂ ਨਾਲ ਏ ਖੜੀਆਂ, ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਨੂੰ ਸਜਾਇਆ ਲਾ ਕੇ ਫੁੱਲ ਕਲੀਆਂ, ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਨੂੰ ਸਜਾਇਆ ਲਾ ਕੇ ਫੁੱਲ ਕਲੀਆਂ। ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ, ਉਹ ਮੈਂ ਵਾੜੀਆਂ ਵਸਦੀਆਂ ਰਹਿਣਾ, ਪਰਬਾਂ ਦੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ, ਹੇਠ ਮਰਾਸੀ ਉੱਤੇ ਟਾਇਰ ਹੋਵੇ, ਫਿੱਟੇ ਮੋਹੇ ਬੱਲੇ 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 ਬੱਲੇ। ਉਹ ਮਰਾਸੀਆ, ਓਏ ਬੜਾ ਇਕੱਠ ਕੀਤਾ ਜੇ, ਅੱਛਾ ਉਹ ਭਲਾ ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੋਣ ਲੱਗਿਆ ਜੇ? ਮੈਨੂੰ ਨੀ ਪਤਾ ਮਰਾਸੀਆ, ਮੈਨੂੰ ਨੀ ਪਤਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਜਮਾ ਹੀ ਨੀ ਪਤਾ, ਓਏ ਜਮਾ ਹੀ ਨੀ ਪਤਾ, ਓਏ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉੱਕਾ ਹੀ ਨੀ ਪਤਾ, ਓਏ ਉੱਕਾ ਹੀ ਨੀ ਪਤਾ। ਓਏ ਮਰਾਸੀਆ, ਓਏ ਇੱਥੇ ਨੰਬਰਦਾਰ ਕੇ ਘਰੇ ਕਾਕਾ ਹੋਇਆ, ਓਏ ਉਹਦੀ ਛਟੀ ਮਨਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਓਏ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਲੋਹੜੀ ਤੇ ਵਧਾਈਆਂ ਲੈਣ ਆਏ ਆ। ਓ ਬੱਲੇ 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 ਬੱਲੇ, ਲੈ ਵੀ ਬਰਾਸੀਆ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਕਿਉਂ ਬੁਲਾਇਆ ਜੇ? ਓਏ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਆਏ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਓਏ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਨੋਰੰਜਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬੁਲਾਇਆ ਜੇ? ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਨੋਰੰਜਨ ਕਰਨਾ ਜੇ? ਆਹੋ, ਲੈ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਵੀ ਮਨੋਰੰਜਨ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰੀਏ? ਤੂੰ ਐ ਕਰ ਯਾਰ, ਨਹਾਏ ਕਰ ਲਿਆ ਫਿੱਟੇ ਮੂੰਹ। ਓਏ ਓ, ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗਜ਼ਲ, ਕੋਈ ਗੀਤ, ਕੋਈ ਸ਼ੇਰ, ਕੋਈ ਚੁਟਕਲਾ ਸੁਣਾ ਦੇ। ਹਲਾ ਕੋਈ ਗਜ਼ਲ, ਕੋਈ ਗੀਤ, ਕੋਈ ਸ਼ੇਰ, ਕੋਈ ਚੁਟਕਲਾ ਸੁਣਾ, ਛੱਡ ਲੈ ਸੁਣ ਫਿਰ। ਓਏ ਮੈਂ ਬੱਕਰੀ ਵੇਚੀ, ਮੈਂ ਗਾਂ ਵੇਚੀ। ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਮੱਝ ਵੇਚੀ, ਤੂੰ ਗਾਂ ਵੇਚੀ। ਓਏ ਮੈਂ ਮੱਝ ਵੇਚੀ, ਮੈਂ ਗਾਂ ਵੇਚੀ। ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਮੱਝ ਵੇਚੀ, ਤੂੰ ਗਾਂ ਵੇਚੀ। ਓਏ ਮੇਰੀ ਆਪਦੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਵੇਚੀ। ਓਏ ਫਿੱਟੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ? ਰਹਿਣ ਦੇ ਮਰਾਸੀ ਲੱਗਿਆ। ਮਰਾਸੀਆ, ਓ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਉਂਦਾ, ਸੁਣਾ ਦੇ। ਲੈ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਭਰਜਾਈ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਲਿਖਿਆ। ਹਲਾ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਗੋਰੀ, ਮੈਂ ਕਾਲਾ। ਓ ਬੱਲੇ ਆ, ਤੂੰ ਗੋਰੀ, ਮੈਂ ਕਾਲਾ। ਹਲਾ ਲਾ ਲਾ ਲਾ, ਹਲਾ ਲਾ ਲਾ ਲਾ, ਹਲਾ ਲਾ ਲਾ ਲਾ। ਓਏ ਫਿੱਟੇ ਮੂੰਹ ਤੇਰੇ, ਫਿੱਟੇ ਮੂੰਹ ਤੇਰੇ, ਫਿੱਟੇ ਮੂੰਹ ਤੇਰੇ। ਓਏ ਮਰਾਸੀਆ, ਓ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਤੂੰ ਲੇਟ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇ? ਆਹੋ, ਓ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਓ ਤੂੰ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਆ ਸਰਕਾਰੀ ਨੌਕਰੀ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। ਓਏ ਮੈਂ ਭਰਤੀ ਦੇਖਣ ਗਿਆ ਸੀ। ਤੂੰ ਭਰਤੀ ਵੇਖਣ ਗਿਆ ਸੀਗਾ? ਕਾਹਤੋਂ ਮੁੜਿਆ ਆ? ਓਏ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਭਰਤੀ ਦੇਖਣ ਗਿਆ, ਹਲਾ ਉੱਥੇ ਇੰਨਾ ਇਕੱਠ, ਇੰਨਾ ਇੰਨਾ ਇਕੱਠ, ਇੰਨਾ ਜਿੰਨਾ ਇੱਥੇ ਆ, ਜਿੰਨਾ ਇੱਥੇ ਆ, ਲਾਈਨਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਪਈਆਂ ਸੀ ਕਾਹਦੀਆਂ? ਗੱਡੀਆਂ ਦੀਆਂ, ਗੱਡੀਆਂ ਦੀਆਂ। ਕਾਹਨੂੰ ਮਰਸਗਾ? ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਭਰਤੀ ਹੋਣ ਆਏ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਭਰਤੀ ਹੋਣ ਆਏ ਸੀ। ਹਾਂ, ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਸਾਹਿਬ ਬਹਾਦਰ ਬੈਠਾ, ਸਾਹਿਬ ਬਹਾਦਰ ਬੈਠਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲੈ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਇੰਟਰਵਿਊ ਲੈ ਪੁੱਛਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਬੰਦਾ ਕੌਣ ਹੈ ਜੀ? ਇਹ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ, ਇਹ ਡੀਸੀ ਦਾ ਸਾਲਾ, ਡੀਸੀ ਦਾ ਸਾਲਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨੂੰ ਕਰੋ ਭਰਤੀ, ਕਰ ਲਓ ਭਰਤੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਬੰਦਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਹਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ, ਐਸਐਸਪੀ ਦਾ ਸਾਲਾ, ਐਸਐਸ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਕਰੋ ਭਰਤੀ, ਕਰ ਲਓ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਬੰਦਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਇਹ ਕੌਣ? ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ, ਇਹ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦਾ ਸਾਲਾ, ਹਲਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਰੋ ਭਰਤੀ, ਕਰ ਲਓ ਭਰਤੀ। ਮੈਂ ਮੁੜ ਆਇਆ ਯਾਰ, ਕਾਹਤੋਂ ਮੁੜ ਆਇਆ? ਮੈਂ ਮੁੜ ਆਇਆ ਕਾਹਤੋਂ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਜ ਤਾਂ ਸਾਲਿਆਂ ਦੀ
ਭਰਤੀ ਆ ਹਲਾ ਜਿੱਦੇ ਜੀਜਿਆਂ ਦੀ ਯੋਧੇ ਆਵਾਂਗੇ ਓਏ ਫਿੜੇ ਮੂੰਹ ਤੇਰੇ ਓ ਜਾਣ ਦੇ ਮਰਾਸੀਆ ਓਏ ਆ ਪਰ ਮੈਂ ਚੱਲਿਆ ਜੇ ਓ ਤੂੰ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲਿਆ ਮਰਾਸੀਆ ਓ ਤੂੰ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲਿਆ ਮੈਂ ਚੱਲਿਆ ਬਾਹਰ ਓਏ ਗੱਲ ਸੁਣ ਓਏ ਪਾਣੀ ਪੂਣੀ ਲੈ ਜੀ ਇੱਥੇ ਪਖੜਾ ਬਹੁਤ ਆ ਓਏ ਫਿੜੇ ਮੂੰਹ ਤੇਰੇ ਮਰਾਸੀਆ ਓਏ ਮੈਂ ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ ਮੈਂ ਚੱਲਿਆ ਵਲਾਇਤ ਕੈਨੇਡਾ ਕੇ ਆਲੇ ਬਾਹਰ ਅੱਛਾ ਹਾਂ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕ ਕਮਲਿਆ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਆ ਓ ਤੈਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਆ ਓਏ ਤੂੰ ਆਉਂਦੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਜਾਂਦੀ ਵੀ ਆ ਫਿੜੇ ਮੂੰਹ ਤੇਰੇ ਮਰਾਸੀਆ ਓਏ ਆਉਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹਲਾ ਆਹੋ ਹਲਾ ਆ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਤੂੰ ਚੱਲਿਆ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਜੇ ਤੇਰਾ ਇੱਕ ਟੈਸਟ ਲੈਣਾ ਟੈਸਟ ਲੈਣਾ ਜੇ ਓ ਪੁੱਛ ਲੈ ਮਰਾਸੀਆ ਕੀ ਪੁੱਛਣਾ ਓ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਚ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਦੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵਾਲੇ ਮਾਸਟਰ ਨੂੰ ਫੇਲ ਕਰਤਾ ਸੀ ਮਾਸਟਰ ਨੂੰ ਫੇਲ ਕਰਤਾ ਸੀ ਓਏ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਮਰਾਸੀਆ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮਰਾਸੀਆ ਤੇਰਾ ਟੈਸਟ ਲੈਣਾ ਜੇ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪੁੱਛੋ ਜੀ ਕੀ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋ ਅੱਛਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਬੋਲੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਅੱਛਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕੰਨਾਂ ਤੋਂ ਸੁਣਦਾ ਨਹੀਂ ਕੰਨਾਂ ਤੋਂ ਸੁਣਦਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਚ ਕੀ ਯਾਦ ਆ ਤੂੰ ਕੀ ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਆਖੀ ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਸੁਣਨਾ ਜੇ ਫਿੜੇ ਮੂੰਹ ਤੇਰੇ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਉਹ ਮਰਾਸੀਆ ਆ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਟੈਸਟ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਪੁੱਛ ਉਹ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗਾ ਅੱਛਾ ਵੀ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਉਹ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਗੰਜੀ ਬੁੜੀ ਟੈਂਪੂ ਚ ਜਾਵੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਫਿੱਟੇ ਮੂੰਹ ਤੇਰੇ ਮਰਾਸੀਆ ਮਰਾਸੀਆ ਮੰਨ ਲਾ ਉੱਥੇ ਸਭ ਬਣੇ ਇੱਕ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਖੜਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਖੜਾ ਆ ਗਿਆ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕ ਓਏ ਉਹਨੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਚ ਆਪਦੇ ਕੋਲੇ ਬੁਲਾਉਣਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਚ ਆਪਦੇ ਕੋਲੇ ਬੁਲਾਉਣਾ ਓਏ ਬੈਰੀ ਸਿੰਪਲ ਓਏ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਫੇਰ ਆਖੀ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈਰ ਅੱਛਾ ਇਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ ਆ ਜਾ ਬੱਚੂ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਉੱਥੋਂ ਬੁਲਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਕਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਕੰਮ ਹੈਰ ਕੰਮ ਹੈਰ ਤੇ ਜੇ ਇੱਥੋਂ ਉੱਥੇ ਭੇਜਣਾ ਹੋਵੇ ਫੇਰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਆਹ ਬਸ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਇੱਥੋਂ ਉੱਥੇ ਭੇਜਣਾ ਹੋਵੇ ਕੀ ਆਖੀਦਾ ਓਏ ਹਾਂ ਓਏ ਮਰਾਸੀਆ ਵੀ ਵੈਰੀ ਸਿੰਪਲ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਧਰ ਜਾ ਕੇ ਖੜੋ ਜਾਊਂਗਾ ਉਧਰੋਂ ਕਹੂੰਗਾ ਕੰਮ ਹੈਰ ਓਏ ਮਰਾਸੀਆ ਭੱਜ ਜਾ ਓ ਬਸ ਕਰ रुपए देने तक के सूरत फुल्ला वो घुटल गई मोरी तन पर पिछले जन्म या तब तो लेख लिखा है रब दा शुक्र करा कैसे मेल मिला है रब दा शुक्र करा कैसे मेल मिला है रब दा शुक्र करा
साध संगत जी। उस तो बाद पता ही नहीं लग्या, 6 साल की उम्र विच ही छोटे नंबरदार ने पढ़ाई करते हुए बापू जी नाल खेतीबाड़ी के कामों में हाथ बटाउना शुरू कर दिता। पढ़ाई दे विच नंबर वन रहना ते 32 नैशनल गेमां खेड़दे होए मुछ फुट गबरू जवान हो गया निक्का नंबरदार। अते बापू जी नू संत त्रिवेणी दास जी दे ओ वचन हमेशा याद रहिंदे के तुहाडे कोल 23 साल दी उम्र तक ही रहणगे। ते बापू जी ने छोटे नंबरदार दी शादी बारे सोचना शुरू कर दिता। अते ओ भागां वाली शगनां दी घड़ी भी आ गई जिस दिन छोटे नंबरदार दे सिर ते सेहरा सजाउणा सी। अते नानका मेल सारे रिश्तेदार साख संबंधी अते यारां दोस्तां ने खुशियां मनाईया। ते आओ साध संगत जी आपां भी उन्हां खुशियां विच शरीक होईए।
ਬਈ ਸਦਾਗਰ ਸਿਆ ਬਈ ਰਾਤ ਨਾਨਕਾ ਮਿਲਨੇ ਤਾਂ ਜਾਗੋ ਚ ਬੜੀਆਂ ਰੌਣਕਾਂ ਲਾਈਆਂ ਉਹ ਅੱਜ ਆਪਣੀ ਵਾਰੀ ਆ ਆਪਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਗਾਉਣ ਵਜਾਉਣ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਨਾ ਕਰਾ ਕੇ ਰੱਖਦੀ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਉਹ ਲੈ ਬਈ ਆਪਾਂ ਕਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨੂੰਹ ਧੀ ਨਾਲੋਂ ਘੱਟ ਹੈ ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਮੱਘਰ ਸਿੰਘ ਨੰਬਰਦਾਰ ਦੇ ਇਕਲੌਤੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਗਾਉਣ ਵਜਾਉਣ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਲੈ ਸੁਣ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਬਈ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਕਲਾਕਾਰ ਕੇਰ ਸਿੰਘ ਸਪੇਰਾ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਉਹਦਾ ਅਖਾੜਾ ਲੱਗਣਾ ਅੱਜ ਸੱਤ ਚ ਆ ਜਾ ਆਪਾਂ ਵੀ ਪਾਈਏ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਭੰਗੜੇ ਆ ਜਾ ਚੱਲੀਏ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਪੈਰੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਤਕਰੀਬਨ 30-35 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਪਿੰਡ ਗੁਰੂਸਰ ਵਿਖੇ ਸ਼ਗਨਾਂ ਦੀ ਘੜੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਕੁਝ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਸਾਗ ਸੰਬੰਧੀ ਯਾਰ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਈਆਂ ਸਨ ਉਸ ਸਮੇਂ ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਰੂਹਾਨੀ ਹਸਤੀ ਤੋਂ ਅਣਜਾਣ ਸਾਂ ਪਰ ਅੱਜ ਦੀ ਸ਼ਗਨਾਂ ਦੀ ਘੜੀ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਤਾਂ ਕੀ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਰਾ ਆਲਮ ਇਹ ਸ਼ਗਨਾਂ ਦੀ ਘੜੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤੋ ਪਿਆਰੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕਬੂਲ ਕਰੋ ਜੀ ਸੁਖ ਆਇਆ ਆ ਦਿਨ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਭਰਿਆ ਬਈ ਸੁੱਖਾ ਸੁੱਖ ਸੁੱਖ ਆਇਆ ਆ ਦਿਨ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਭਰਿਆ ਬਈ ਛੋਟੇ ਨੰਬਰਦਾਰ ਨੇ ਸੇਰਾ ਸਿਰ ਸਜਾਇਆ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਸਾਰੇ ਸਿਫਤਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਸਾਰੇ ਸਿਫਤਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਲੱਗ ਜੇ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਤਾਈਓ ਕਾਲਾ ਟਿੱਕਾ ਲਾਇਆ ਨਸੀਬ ਕੌਰ ਤੇ ਧਰਤੀ ਪੈਰੀ ਅੱਜ ਲੱਗਦੇ ਨਾ ਬਾਪੂ ਮੱਘਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਦਿਨ ਵਧਾਈਆਂ ਚਾਚੇ ਤਾਏ ਵੀ ਵੇਖੋ ਨੱਚ ਨੱਚ ਥੂੜਾ ਪੱਟਦੇ ਨੇ ਚਾਚੇ ਤਾਏ ਵੀ ਵੇਖੋ ਨੱਚ ਨੱਚ ਥੂੜਾ ਪੱਟਦੇ ਨੇ ਲਾ ਕੇ ਹਾਰ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਨੇ ਚਾਚੀਆਂ ਤਾਈਆਂ ਆਈਆਂ ਆਉਣਾ ਬੜੇ ਹੀ ਟੈਮ ਤੋਂ ਜਿੰਨਾ ਰਾਤੀ ਜਾਗੋ ਕੱਢ ਰੌਣਕਾਂ ਲਾਈਆਂ ਨਾਨਾ ਮਾਮੇ ਮਾਸੜ ਚਾ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਰੇ ਆ ਨਾਨਾ ਮਾਮੇ ਮਾਸੜ ਚਾ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਰੇ ਆ ਧਰਤੀ ਪੈਰ ਲਾਉਂਦੀਆਂ ਅੱਜ ਨਾਨੀ ਦੀਆਂ ਜਾਈਆਂ ਮਾਲਿਕ ਉੱਚੀ ਹਸਤੀ ਦਾ ਸੰਤ ਤ੍ਰਿਵੈਣੀ ਦਾਸ ਜੀ ਬਾਪੂ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰੇ ਜਦੋਂ ਆਈ ਜਵਾਨੀ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਪਿਆਰੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਆਈ ਜਵਾਨੀ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਪਿਆਰੇ ਤੇ ਹਰ ਕੰਮ ਤੇ ਖੇਡ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਜੀ ਮਾਰੇ ਚਲਾਉਣਾ ਤੇ ਘਿਓ ਖਾਣਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਤਾਈਓ ਜੱਟ ਦੇ ਡੋਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜੋਰ ਨੇ ਭਾਰੇ ਜਾ ਕੇ ਖੇਤਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਕਰਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਜਾ ਕੇ ਖੇਤਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਕਰਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਛੋਟੀ ਉਮਰੇ ਦਿੱਤੇ ਬਾਪੂ ਜੀ ਨੂੰ ਸਹਾਰੇ
धरती ते विराजे सी शस्त नाम जी देने मिठड़े मीत प्यारे हो दुनिया रब दे नाम नाल जुड़दी दिनों दिन जांदी है दुनिया रब दे नाम नाल जुड़दी दिनों दिन जांदी है सब ने देखी जांदे चोजी दे चोजिन यारे पंजा साल दे हो गए अज मीत ने साडे जी साडे जी साडे जी साडे जी पंजा साल दे हो गए अज मीत ने साडे जी नूरी फेस यार दा अज भी लिशका मारे काल वाली कीती है सारी खत्म कहानी जी काल वाली कीती है सारी खत्म कहानी जी MSG फिल्मा बना के देखो दुनिया तारे प्यारी साध संग जी शादी तो कुछ समय बाद ही संत त्रिवेणी दास जी दे जो बचन सन ओ समा आ गया ते छोटे नंबरदार जी नू दोना जहाना दे वाली परम पिता शाह सतनाम सिंह जी महाराज जी ने अपने कोल बुला के दोना जहाना दी दौलत बख्श के निवाजिया अते हम थे हम हैं हम ही रहेंगे दे बचन फरमा के कहा इन्हां दी रहनुमाई विच डेरा दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करेगा ते साध संगत नू दुगना तिगना ते चौगना प्यार मिलेगा ते चढ़दा झुकेगा लहिंदा झुकेगा झुकेगा आलम सारा सो साध संगत जी इन्हां दोनों जहाना दे मालक दे गुण गाउणा सूरज नू दीवा दिखाउण दे समान है साध संगत जी आपां जाणदे हां कि अज दा इह जन्मदिन आपां नवेकले तौर ते सत रोजा 9x9 मेला ला के मना रहे हां आओ अज तुहानू भी लै चलिए उस 9x9 मेले विच ते सारे मिलके पाइए भंगड़े लगदा चोबर
सहल शबीला लगदा चोबर पंजा दे हो गए नाले दुरल शिकारे मार दे हस दे लगन प्यारे दुरल शिकारे मार दे हस दे लगन प्यारे दुरल शिकारे मार दे हस दे लगन प्यारे दुरल शिकारे मार दे ओ दुनिया दे चन चढ़ दे रोज ने अज मेरा चन चढ़ना खुशियां दा दिन आया पूरा हार शिंगार है करना ओ खुशियां दा दिन आया पूरा हार शिंगार है करना खुद खुदा अज बैठे सामने जांदी ना खुशी संभाली रूहा तारण नु आगे दो जगवाली रूहा तारण नु आगे दो जगवाली रूहा तारण नु आगे दो जगवाली रूहा तारण नु शामस्ताना जो जी प्रीतम गुज्जी रमज बताई ओ शामस्ताना जो जी प्रीतम गुज्जी रमज बताई आजो रब दी पैड़ देखिए देखे पैड़ ते पाई आजो रब दी पैड़ देखिए देखे पैड़ ते पाई जदो गल ना समझ च आई करके सच बखाई बेड़े तारण नु जोते लाही आई बेड़े तारण नु जोते लाही आई बेड़े तारण नु जोते लाही आई बेड़े तारण नु आरे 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 जन्मदिन सतगुरु दा जन्मदिन सतगुरु दा तई संगत लवे नजारे सत दिन मेला लगया झुमन लग गए सारे बुक चुना ढोल बज दे झुमन लग गए सारे बुक चुना ढोल बज दे झुमन लग गए सारे बुक चुना ढोल बज दे ओ खा खा मक्खन पाली जवानी उतो तोर मस्तानी ओ खा खा मक्खन पाली जवानी उतो तोर मस्तानी कोई होर ना तेरा सानी जरा तोरा विच अटकिया नू प्रेजेंटेशन पंजाब की तरफ से आप ताली में कंजूसी न बरतें बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही बेहतरीन प्रस्तुति यहां पर पंजाब राज्य की तरफ से पंजाब का फेमस डांस नेशनल इंटरनेशनल कल्चरल फेस्ट का ये सिक्स्थ डे है और अभी तक आपने ऑलमोस्ट हर राज्य की प्रस्तुति देखी है और उन्हीं में से ये पंजाब का मशहूर डांस गिद्दा और भांगड़ा जी हाँ बहुत ही बढ़िया डांस परफॉर्मेंस यहाँ पर चली है बहुत ही बढ़िया दिल थाम के बैठिए हरियाणा भी आएगा लेकिन उसके लिए इंतजार करना पड़ेगा हरियाणा भी आएगा इंतजार करना पड़ेगा फिलहाल आपको लिए चलते हैं गर्ल्स हैंड डांस 100 हैंड डांस एक फॉर्मेशन का हैंड फॉर्मेशन का एक अनोखा डांस है जी और आप आराम से बैठ जाइए और बीच में कॉन्फ्रेंस होगी तो उसमें लंगर भी आपको पहले खिला देंगे प्रसाद भी है क्योंकि आज काफी प्रोग्राम है पंजाब ने बहुत खूबसूरत दिखाया है गजब लेकिन हरियाणा भी तैयारी करके आया है हरियाणा का जो मशहूर कल्चर कह लो या गाने की कला कह लो जिसे सांग कहते हैं कुछ उस टाइप का जबरदस्त हरियाणा भी लेके आ रहा है तो आपको इंतजार करना पड़ेगा उस इंतजार में पेट इंतजार नहीं करेगा तो अपा खाना पहले खिला देंगे और वो भी आपको बताएंगे अभी कॉन्फ्रेंस होगी उसमें उस दरमियान खाने की तैयारी रखें भाई जी
थैंक यू वेरी मच। और पिताजी एक्साइटमेंट का जो लेवल है वो पीक पे करने के लिए थैंक यू वेरी मच। और आइए अब आपको ले चलते हैं सीधा 100 हैंड डांस, एक हैंड फॉर्मेशन के लिए मशहूर है, इंडियाज़ गॉट टैलेंट में परफॉर्म किया, आईपीएल में परफॉर्म किया और डीआरडी डांस शो में परफॉर्म किया। तो लेडीज एंड जेंटलमैन प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर, हरियाणा राज्य की तरफ से आ रहा है गर्ल्स हैंड डांस। जी हाँ, एक्साइटमेंट देख सकते हैं आप।
charger. You are my love charger. You are the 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 love charger. यहां पर बिल्कुल स्प्लेंडिड एक्ट, बहुत ही बेहतरीन, जोरदार तालियां बनती हैं। हैंड्स के साथ फॉर्मेशन देशभक्ति के जज्बे से उत्प्रोत किया और बहुत खूबसूरत एक्ट आपके सामने हुआ। एक बार जोरदार तालियां बनती हैं। और मैं इसमें एड ऑन करना चाहूंगी कि... जी हां, शायद सेंटर लीड कुछ कहना चाहते हैं। जी, हम आपका बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहते हैं, आपने हमें इस परफॉर्मेंस करने का मौका दिया और हम चाहते हैं कि आपका आशीर्वाद ऐसे ही हम पे बना रहे ताकि हम इतनी अच्छी अच्छी परफॉर्मेंस दोबारा देते रहे। जी बहुत आशीर्वाद बेटा। एंड हैप्पी बर्थडे गुरु जी। जी आशीर्वाद बेटा, बहुत अच्छा एक्ट किया आप लोगों ने, वेल डन, बहुत ही बढ़िया, आशीर्वाद। तो जोरदार तालियां हो जाए, बहुत ही बेहतरीन एक्ट यहां हमारे सामने प्रस्तुत किया है। और 132 मानता बधाई कि कार्य हुए आज और 15 अगस्त हो और मानता बधाई कि कार्य ना हो, ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन कौन सा वो कार्य होगा स्टार्ट, ये तो बर्थडे बॉय ही बताएंगे कि आज कौन सा वो कार्य होगा जो मानदा को समर्पित होगा। पंद्रह अगस्त का ये कल्चरल फेस्ट चल रहा है, अलग अलग राज्यों के रंग आपने देखे और अब ह्यूमैनिटी को डेडिकेटेड एक कार्य आज शुरू होगा, नया कार्य। जी अभी मानवता भलाई का जो कार्य है शुरू करने जा रहे हैं, 132 का आंकड़ा पहले हो चुका है और आज 133वां। सारे सज्जन गणमान्य लोग, साध संगत, बुजुर्ग, माता बहने, बच्चे, भाई, ध्यान से सुनिए। आज जो मानवता भलाई का कार्य शुरू हो रहा है उसका नाम है ए ब्लेसिंग फॉर लाइफ। ए ब्लेसिंग फॉर लाइफ, और इसका कार्य का मतलब हम अपने बच्चे का जन्मदिन जैसे पार्टी आदि देकर मनाते हैं, वैसे ही गरीब पढ़ने में असमर्थ बच्चों को स्कूल में दाखिला करवाएंगे उस दिन और इस से बच्चे का जन्मदिन मनाया करेंगे। यानी जन्मदिन होगा बच्चे का तो उस खुशी में दो और गरीबों को पढ़ाएंगे, दो बच्चों को, एक बच्चे को, पांच बच्चे को मिलजुल के। क्या आप इस कार्य को करने को तैयार हैं? हम तो तैयार। करोड़ों हाथ खड़े हो चुके हैं और भगवान से यही प्रार्थना है कि ये मालिक के आशिक, राम नाम के आशिक कोई भी भलाई का कार्य करने से पीछे नहीं हटते, दिन के घरों में खुशियां बरकतें देना। जोर से नारा लगा के इस कार्य को शुरुआत करते हैं। धन सतगुरु तेरा ही आश्रय।
तो ये ए ब्लेसिंग फॉर लाइफ, ये कार्य शुरू हो चुका है। तो इस तरह से आप जन्मदिन मनाया करें, आपसे गुजारिश जी। और आगे दिलों की धड़कन को तेज कर लीजिए। हो गई है तेज, हो गई है तेज दिलों की धड़कन। सरप्राइज आपके लिए, हमें सुनाई नहीं दिया। सरप्राइज आपके लिए, आर यू रेडी फॉर द सरप्राइज? अभी जिसका इंतजार था वो होगा, और इसके बाद जिसका बहुत ज्यादा बेसब्री से इंतजार था वो भी होगा, लेकिन होगा क्या ये हमें नहीं पता। ये पता है सुंदर सी स्माइल वाले हैंडसम नौजवान डॉक्टर एमएसी को जी। तो अब हमें लगता है कई सालों से आपको इंतजार था, क्या हो सकती है वो चीज? अभी हाँ, आप गैस कीजिए, हम आपसे पूछेंगे, आप सोच लीजिए दिमाग में। हाँ जी, क्या हो सकता है बच्चों? जी क्या इधर जी फर्क हो सकता है? इधर वाले कह रहे हैं ऑटोबायोग्राफी और ये कह रहे हैं आत्मकथा, हमें लगता है एक ही बात है दोनों। जी जी, तो यही होने जा रही है। और आपसे गुजारिश, ये आत्मकथा का अगर आपको आज सुना नहीं पाएंगे, उसकी वजह है कुछ, अगर सुना पाएंगे तो बाद में आपको सुना देंगे, इसमें है क्या। लेकिन ये एक पेन ड्राइव है और जिसमें 50 मिनट का हमने बोल के हमारी आत्मकथा का काफी हिस्सा भरा है, और 33 मिनट की शायद इसमें एक वीडियो एनिमेशन जो की गई है, बहुत पहले कर दी गई थी। तो ये दो चीजें, और इसमें हमारी एक पिक्चर है जो कुछ दिनों की, जब हम थे तो कुछ दिनों के वो पिक्चर है। तो अब लाएं भाई, इसकी मुहूर्त कर देते हैं। ये पेन ड्राइव आपको आज नहीं मिल पाएगा क्योंकि उसमें टेक्निकल थोड़ा प्रॉब्लम आ गई, अभी जो लिख के आया था हमारे पास। तो हालांकि 10,000 के करीब वो पेन ड्राइव आपकी तरफ से डिमांड है और वो बन चुके हैं, लेकिन टेक्निकली उस पर अभी शायद 2-4 दिन लगेंगे, फिर वो आपकी सेवा में आपके हाथ में होंगे। तो लाइए भाई, ये शुरुआत करते हैं, और इसके बाद एक और सरप्राइज आने वाली है और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी है उसके बाद जी। तो वो तैयारी रखिए लेडीज एंड जेंटलमैन, दिलों की धड़कन को थाम लीजिए। अब जिसका हमें बेसब्री से इंतजार था वो ऑटोबायोग्राफी एक पेन ड्राइव के रूप में हमारे सामने आ रही है। तो अभी ये डिजाइन, इस पे आप डिजाइन भी देख सकते हैं, पेन ड्राइव पे इन्होंने डिजाइन भी किया है, और ये आपको जरूर मिलेगी, आपको दी जाएगी। बहुत देर से आप उतावले हैं, ये एक डिब्बी में है, छोटी सी डिब्बी में एक पेन ड्राइव
आपको जरूर दी जाएगी। तो ये जी आ जाइए। और अगला जो सरप्राइज है, अगले सरप्राइज के लिए आप न जाने कितने समय से इंतजार कर रहे थे, क्या होगा गेस कर सकते हैं आप? मुझे सुनाई नहीं दिया आपका गेस, मुझे सुनाई नहीं दिया। लाउडर। सस्पेंस है लेकिन सरप्राइज हमें नहीं पता, सरप्राइज पता लगेगा। किससे पता लगेगा सरप्राइज? प्लीज आप तड़पाओ मत, प्लीज बता दीजिए जी। सरप्राइज आपके सामने अभी आएगा। सरप्राइज आपके सामने आएगा बस। तो वो सरप्राइज है आने वाला। बस आ गया। तो धक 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 इसमें है बंद। क्या ये स्क्रीनों पे दिखेगा? स्क्रीन जो है आप उस पे देखें, सरप्राइज इसमें बंद है। क्या करें, खुल जा सिमसिम। जी चलो खुलेगा। और ये ऑनलाइन गुरुकुल का पोस्टर है, आप दिखा दीजिए स्क्रीन पे। स्क्रीन पे ये पोस्टर देख सकते हो आप। साजी थक गए, वो खुद पोस्टर देख रहे हैं। Oh my God. जी पोस्टर को ऐसे ही रहने दो। अरे रहने दो पोस्टर को, थोड़ा सा बता दें आपको, वो ऑनलाइन गुरुकुल का गुरु है जो बर्फीली पहाड़ियों के ऊपर से उड़ के आ रहा है और उसके हाथों में कुछ खाने का सामान है जो मोर और हंस खाने के लिए आ रहे हैं दोनों तरफ से। नीचे भी कोई पेड़ के पास खड़ा है पर ये वो सरप्राइज है जो हम बता भी देंगे तो भी आपको पता नहीं चलेगा। जबरदस्त सरप्राइज वो जो पेड़ के नीचे खड़ा है, वो एक इतना बड़ा सरप्राइज है कि उसकी गति जो है वो हवा से भी तेज है। आप उसको देखेंगे। ये तो एक सॉफ्ट, क्योंकि जित बीएफएक्स का काम बहुत जबरदस्त तरीके से चल रहा है, ये तो उसकी एक झलक है हल्की सी, लेकिन आगे क्या होगा वो आप देखेंगे। बहुत जबरदस्त है ये फिल्म, हमने अपनी तरफ से बनाई, बाकी राम जाने और आप जानो, क्योंकि आप ही बताओगे जब देखोगे कैसी है। बनाने वाले को तो कभी गलत लगता ही नहीं होता, पर आपने हमें हमेशा सही साबित किया। तो ये है हमारी पुरातन पवित्र वेदों के समय की, कि कैसे एक ही गुरु पूरे गुरुकुल को चलाया करता था, जिसमें योद्धा बनते थे, जिसमें राजा बनते थे, जिसमें दुकानदार बनते थे, जाट जमींदार बनते थे, हर कोई वहां शिक्षा लेता था। वो ऑनलाइन गुरुकुल का ये पोस्टर है। तो इसकी शुरुआत हल्की सी झलक जी। आप कुछ कहना चाहते हैं पिताजी? ऑनलाइन गुरुकुल का इंतजार था, काफी देख लिया,
आप चेंज कर दें। ऑनलाइन गुरुकुल का इंतजार था, हम तो वैसे ही मर जाएंगे, जो जिसकी पीठ दिखाई दे रही है उसका अगर पता नहीं लगा तो हम तो वैसे ही मर जाएंगे। प्लीज बता दो ना कौन है वो, हमसे इंतजार नहीं होता, आपसे होता है इंतजार। हम बता भी देंगे तो भी वो बहुत बड़ा सरप्राइज है, आपको नहीं पता चलेगा। हम उसका नाम बता देंगे तो भी नहीं पता चलेगा। और कुछ भी कहें जरूर, लेकिन वो अपने आप में आपकी वो इच्छा है जो बहुत देर से आपने रखी हुई थी, वो इच्छा आपको दिखेगी। कौन हो सकता है पता नहीं, पर ये जबरदस्त है। और आपको एक और बात कहना चाहेंगे, इसमें हमारे 6 मेन रोल हैं, कुल मिला के 10 रोल हैं, और ये 3 घंटे से ऊपर की फिल्म है, बहुत बड़ी फिल्म है, बहुत बड़ी ये फिल्म है। तो उसका एक पोस्टर जितना भी मीडिया पर्सन आया है उनको भी जरूर हमें लगता है मुहैया कराएंगे आप। जी पिताजी, हमारा दिल नहीं भरा, प्लीज हमें वो पोस्टर एक बार फिर देखना है। कौन कौन देखना चाहता है वो पोस्टर? प्लीज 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 आप प्लीज प्लीज कहिए, तो ही दिखेगा, ऐसे नहीं दिखेगा इतना बड़ा सरप्राइज। क्या देखना चाहते हैं आप? पोस्टर दोबारा। पोस्टर? जी हमारा इरादा तो कुछ और भी दिखाने का था। चलो सोचते हैं आपके इरादे के अनुसार चलें या हमारे इरादे के अनुसार, सोचते हैं, सोचने में टाइम लगेगा। और हमें लगता है आपका इरादा ठीक है, क्यों आपके अनुसार? नहीं नहीं, हमारे अनुसार। जी जी जी, चलो हम विचार करते हैं। और ये फिल्म शायद तीसरी नहीं, शायद चौथी फिल्म थी या तीसरी थी, ख्याल में नहीं है। ये उसके बाद 3 और आ गई हैं, ये अभी काम हो रहा है इस पे, हमने शूटिंग कर दी है। और FDD जो आप देखा करते हैं, बेटी हमारे साथ डायरेक्शन करती है, इसमें उसने डायरेक्शन, हमने इस फिल्म में उसको बहुत डायरेक्शन सिखाया है, थोड़ा थोड़ा वो डायरेक्शन करती थी, लेकिन वो मेन लीड में है, फाइटर, एक फाइटर की लीड में है, जिसके बारे में आपको कुछ दिन पहले बताया था। बड़ी बेटी को आप देख चुके हैं लक्ष्मी बाई के रूप में, घोड़े पे तलवार चलाते, और अब उससे छोटी वाली की बारी है। इसमें जब फाइट मास्टर ने कहा ये तो शेर नहीं है, कि ऐसे स्टंट कोई करता नहीं, तो हनीप्रीत उस बेटी का ये आएगा, आप जरूर देखिए। और इसमें हमारे तो रोल आपको बता ही दिए, तो अब हमें लगता कॉन्फ्रेंस, फिर हम सोचते हैं आपका इरादा कि हमारा इरादा। जी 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 हाँ, तो हमारे बीच में आज ऑल इंडिया सर्फ जाट खाप के प्रधान, मतलब सभी खापों के प्रधान, आदरणीय दादा नफे सिंह जी नैन यहां पहुंचे, एक बार जोरदार तालियों से उनका स्वागत करें। और मैं डेरा सच्चा सौदा के परिवार की तरफ से उनका अभिनंदन करता हूं। इनके साथ हमारे यहां हरियाणा की सबसे बड़ी खाप गठवाड़ा खाप यानी मलिक के प्रधान दादा बलजीत सिंह मलिक भी यहां पहुंचे हैं, मैं उनका भी हार्दिक अभिनंदन करता हूं। और डेरा सच्चा सौदा परिवार के की तरफ से उनका हार्दिक अभिनंदन। साथ के साथ नैन खाप के उपप्रधान भगत सिंह नैन, ढांडा खाप के प्रधान श्री कुलदीप सिंह ढांडा, और नैन खाप के प्रवक्ता मास्टर नैन मेहर सिंह नैन जी का भी यहां पहुंचने पर स्वागत करता हूं। एक बार जोरदार तालियों से इनका स्वागत कीजिए आप। और अब मेहर सिंह नैन कुछ कहना चाहते हैं। गुरुजी, पूज्य पिताजी, MS जी, जट्टू इंजीनियर जी, पूरी भारत खाप के ये जाट योद्धा, आज इस खुशी के मौके पर आपको प्रणाम करते हुए एक सबसे बड़ा सम्मान आपके सिर पर रखना चाहते हैं। और आपने इस हिंदुस्तान में 15 अगस्त के दिन जन्म लिया, इस हिंदुस्तान से बुराइयों को मिटाते हुए मानवता के कार्यों को आप आगे ले जा रहे हैं,
आप यूं ही ले जाते रहें और समाज में कुछ लोग तुच्छ सोच के लोग जो आपकी तरफ आंखें उठाने की हिमाकत करते हैं, ये जाट वो इंजीनियर हैं, जानते हैं उस आंखों को नोच लेना। जो जुबान खींचेंगे, जो जुबान लड़ाएंगे उस हम खींच लेंगे आप इस इंजीनियर को। इंजीनियरिंग को जारी रखिए गुरुजी महाराज, और जाटों का ये सम्मान आपके सिर पर हमेशा सजता रहेगा और हम आपको सजता करते रहेंगे गुरुजी। जी जी, और आप सबका सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत, और आपका जो सम्मान है गौरव सम्मान आपके सिर पर। अखिल भारतीय जाट खाप के प्रधान चौधरी नफे सिंह जी नैन जी, लेडीज एंड जेंटलमैन, मलिक खाप के प्रधान सर खाप गाना जी, कमेटी की तरफ से पूज्य बिना जी को जाट गौरव अवार्ड मिलता हुआ। हमें बड़ी खुशी हुई है पगड़ी तो हम हमेशा पहनते रहे हैं। आप सब जानते हो हरियाणवी पगड़ी हमने बहुत बार पहनी है, पर जो प्यार मोहब्बत की एक निशानी होती है उस पगड़ी के बराबर कोई पगड़ी नहीं होती। आज वो पगड़ी इनके प्यार की पगड़ी है। सो हम हमेशा सत्कार करेंगे, इज्जत, ये इज्जत होती है, हम जानते हैं इन चीजों को। तो बहुत बहुत सत्कार आपका, बहुत स्वागत आप सबका, बहुत सत्कार। गुरु जी ये पगड़ी तो आपके सिर पे सज गई है, इस कौम को और संभाल लीजिए, आपके चरणों में यही निवेदन है। फिर आपको आश्वस्त करते हैं आपकी तरफ एक भी चीज इस समाज में अगर उठेगी उसको नोच दिया जाएगा, उसी जगह कुचल दिया जाएगा। गुरु जी ये पूरा जाट समाज आपके साथ खड़ा है आज जी। आपा तो प्यार मोहब्बत के पुजारी हैं,
और जैसे आपने वो हल भेंट किया हमें बड़ा अच्छा लगा, क्योंकि बचपन में हल चलाया करते थे, तो वो आज छोटा सा एक इतना इज्जत भरा प्यार का वो हल, इससे बड़ी कोई और चीज नहीं होती, क्योंकि अन्नदाता के लिए हल से बड़ी कोई पूजा नहीं होती। परम आदरणीय परम पूजनीय गुरुजी, मैं आज आपके जन्मदिन के अवसर पर अपनी खाप की तरफ से हार्दिक बधाई आपको मैं देता हूँ। परमात्मा आपकी उम्र लंबी करे, आप हजारों साल जिए। जी आपको भी बहुत आशीर्वाद और पूरे महासभा को आशीर्वाद। और इस समाज में जो खुशियां आप बांटते हैं उसके लिए मैं परमपिता परमात्मा से ये प्रार्थना करता हूँ कि तेरी जुस्तजू में कभी गम ना आए, तू सदा खुश रहे और सदा मुस्कुराए। वाह जी, वाह जी, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। तो पूज्य पिताजी को यहाँ पर सर खाप जाट समिति के अध्यक्ष और बहुत पगड़ी वो था ना रखनी है पगड़ी जिसे जी लाएं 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 क्योंकि हाँ तो ये प्यार की निशानी। जी आप विराजे बैठिए जरूर, बहुत ही सत्कार आप सबका। जाट होने पे गर्व, जाट गोरे सम्मान से यहां पर सम्मानित किया। और अब प्रेस कॉन्फ्रेंस। जी प्रेस कॉन्फ्रेंस। गुरुजी जी आप शांति से बैठिए और खाने वाले आ जाए भाई लांगरी सामने, क्योंकि लंगर भी खा लीजिए, हम बाद में खा लेंगे, कोई बात नहीं। अगर आपके सामने खाना है तो आपके साथ ही खाएंगे, और आप जैसा ही लंगर खाते हैं आपको पता है। जी जी आशीर्वाद आशीर्वाद। जी चलिए गुरुजी लंगर ये इसमें से एक दो लेके रख लेना भाई, ठीक है हम भी ले लेंगे आपके साथ लेंगे बाद में, अभी कॉन्फ्रेंस। हाँ जी हाँ जी। गुरुजी मेरा नाम रामबाबू वर्मा है, हैदराबाद से आया हूँ मैं। कल भी मैं ये प्रोग्राम्स देखा, आज भी देख रहा हूँ मैं, इतना भारी फंक्शंस मैं कभी भी नहीं देखा। मेरे दो आंखें में बसने हुआ, मेरा आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना लोगों आंखों से देखा आज मैं जी इतना भारी फंक्शन को। और एक सवाल पूछता हूँ आपको, हमारा टॉलीवुड में एक बड़ा डायरेक्टर आपके बॉडी लैंग्वेज के ऊपर एक सब्जेक्ट बनाया, वो हिस्टोरिकल सब्जेक्ट है, वो आप करेगा क्या? जी क्या क्या सब्जेक्ट बनाया उन्होंने? क्या सब्जेक्ट बनाए कि क्यों बोल तो उसमें श्री राम का कथा रहेगा, दुष्यंत का कथा रहेगा और हरिश्चंद्र का भी कथा रहेगा, वो महापुरुष है ब्रह्मर्षि विश्वामित्रा। जी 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 आशीर्वाद बहुत स्वागत। और आपने जो कहा कि उन्होंने एक करेक्टर हमारे बारे में सोचा है, उन लोग डायरेक्टर सोचा है आपके, क्यों बोलते एक हाथ में कमंडल एक हाथ में और एक दंड, क्यों बोलते वो गेटअप देख के, क्यों बोलते इसके पहले भी आपने ये सीरीज के ऊपर पूरा राजश्री का महाराजश्री राजऋषि राजऋषि का गेटअप देख के उन्हें बनाया था। आपका पिक्चर्स भी सारे पिक्चर्स देखा उन्हें, उन्हें बड़ा डायरेक्टर है, महेश बाबू से ऐसा ऐसा पिक्चर निकाला बड़ा निकाल। जरूर मिलेंगे जरूर मिलेंगे उनसे, वही आपसे मिलने के वही डायरेक्ट मैं उसके तरफ से मैं पूछ रहा हूँ मैं जी। सीपी जी आपके पास ही बैठे होंगे यहाँ, सीपी जी आप मिलिए और तय कर लीजिए, तो ईश्वर ने चाहा तो जरूर। थैंक यू जी स्वागत। हेलो गुरु जी को कोटि कोटि प्रणाम पूरे मुंबई मीडिया की तरफ से, मैं सुरेश शर्मा सभी पूरी मीडिया की तरफ से आपको जन्मदिन पर बहुत बहुत हार्दिक बधाई देता हूं और कोटि कोटि मीडिया की तरफ से प्रणाम करता हूं। जी आप सबका भी बहुत बहुत स्वागत और बहुत बहुत आशीर्वाद। गुरुदेव जी आपसे जो है हमने हर साल जो है हम लोग आपके चरणों में आते हैं, हम बहुत भाग्यशाली हैं जो इस धरा पर आते हैं और साक्षात परम पिता परमात्मा का आशीर्वाद भी प्राप्त करते हैं और आपसे बहुत सारी प्रेरणाएं भी लेकर यहाँ से जाते हैं, और इसके लिए हम पूरा मीडिया आपको कोटि कोटि धन्यवाद। और एक प्रश्न मैं आपसे और करना चाहूंगा, जो कल हमारे
विकास जी ने आपसे कहा था कि एक सरप्राइज मीडिया की तरफ से हम लोग देंगे, न्यूज नेशन की तरफ से, तो वो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ गुरुदेव कि हम लोग हर साल आपके पास आते हैं और प्रश्न पूछ के चले जाते हैं, बात यहीं खत्म हो जाती है। लेकिन अब की बार आज इस जन्मदिन पर हम आपसे कुछ प्रेरणा लेकर और एक हम सब मीडिया वालों ने जो आपका एक लक्ष्य है कि गाय जो है राष्ट्रीय पशु होनी चाहिए, उसी विषय को हम आगे बढ़ाते हुए और आज पूरे मीडिया कर्मी हम लोग काफी दिन से हम इस चीज का इंतजार कर रहे थे, लेकिन आज आपके जन्मदिन पर हम आपको ये सरप्राइज देना चाहते हैं। एक तो हम सभी मीडिया वाले आपसे ये वायदा करते हैं कि जब तक गाय राष्ट्रीय पशु घोषित नहीं होती, हम कंधे से कंधा मिलाकर आपके साथ रहेंगे और हर लक्ष्य को पूरा करेंगे, हर समय आपके साथ रहेंगे, जैसा आप निर्देश करेंगे वैसा हम सब लोग करते रहेंगे। दूसरा गुरुदेव, हमने जो है गाय के विषय में ही हमने एक छोटा सा प्रयास किया है, सभी मीडिया कर्मियों ने, हमने गाय के गोबर और गाय के गोमूत्र से एक प्रतिमा तैयार की है, जिससे कि हम चाहते हैं कि वो पूरे देश में सारी प्रतिमा जाए और भारत के अंदर गौ प्रेम, जो गायें दूध देना बंद कर देती हैं, तो उनको सब किसानों से जो असामाजिक तत्व गाय को 2-4 हजार रुपये में खरीद कर कसाई खाने में भेज देते हैं, तो हम उनको बताना चाहते हैं कि गाय दूध देने के बाद भी कितनी कीमती है। वही लक्ष्य को आपकी प्रेरणा से आगे बढ़ा रहे हैं, तो हमने एक ये प्रतिमा का निर्माण किया है जो हम आपको सभी मीडिया कर्मी भेंट करना चाहते हैं, और चाइना को भी इस वर्ष दीपावली पर बैन करना चाहते हैं जो 80-90% मूर्तियां भारत देश के अंदर बेचता है। एक तीर से दो निशाने, गुरुदेव का भी हमको आशीर्वाद। बहुत ही बढ़िया बात है आपकी, बहुत बढ़िया बात, हम आपको देना चाहते हैं सभी मीडिया कर्मी। जी जी, जरूर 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 जरूर, धन्यवाद। और आपको बता दें, एक जानकारी थोड़ी सी दे दें जी, हमने जो माननीय प्रधानमंत्री जी के लिए हस्ताक्षर अभियान चलाया था कि गऊ को राष्ट्रीय गऊ माता माना जाए, हरियाणा में 11,90,487 हस्ताक्षर हो चुके हैं, पंजाब में 11,48,647 हस्ताक्षर हो चुके हैं, यूपी में 6,90,320, दिल्ली में 1,90,775, राजस्थान में 1,50,397, हिमाचल में 2,825। तो इस तरह हस्ताक्षर जो हुए हैं 33,73,451। तो ये हस्ताक्षर की मुहिम कि हमने गऊ को राष्ट्रीय गऊ माता बनाना, हमारी रिक्वेस्ट सारे इतनी जनता की हम माननीय प्रधानमंत्री जी के पास भेजेंगे और उसमें आप शामिल हो गए तो हमें और ही खुशी की बात। सत्संग जी, मीडिया अगर उस चीज को लेता है और ये सारे प्रण करते हैं तो ये वो चीज जरूर सुनी जाती है, उसको माना जाता है, क्योंकि गऊ को हम लोग शुरू से ही बहुत सत्कार देते रहे हैं, इज्जत देते रहे हैं। तो ये जी आगे गुरुजी, हम हमेशा आपके साथ हैं इस अभियान में। जी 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 जी, बिल्कुल बिल्कुल। और थोड़ा सा आपको यहाँ के जो लोग आए हुए हैं, थोड़ा सा हम आ रहे हैं अभी नीचे, जो ट्रैफिक है शाम के 5 बजे, तो वो ट्रैफिक अब तक लगभग 150 एकड़ में आ चुका है जी, सिर्फ ट्रैफिक एक साइड में खड़ा है। स्पीकर जो है, हॉर्न 1800, एम्पलीफायर 340, स्पीकर बॉक्स 580 है जी। और साथ संगत जो आई हुई है वो अलग अलग इलाकों में अगर देखें तो लगभग 350 एकड़ में बैठे हुए हैं। तो इस तरह 700 एकड़ में बैठती है तो 2.5 करोड़ हो गया था, तो लगभग 1.25 करोड़ या 1.5 करोड़ के करीब साथ संगत आज आई हुई है जी। ये आपकी जानकारी के लिए, इतने बड़ा एरिया है वो नापा जाता है, तो लगभग 425 एकड़ का हो गया ट्रैफिक को गिने, तो मीडिया आए जी। गुरुजी बहुत बहुत आपको बधाई सबसे पहले तो। जी जी, आपको भी बहुत। और ये सरप्राइज हमारे लिए, जितने भी अनुयायी हैं आपके, तो एक बार आप भी गुरुजी कह दीजिए और आशीर्वाद दीजिए हम लोगों को।
देखिए कितनी खूबसूरत मूर्ति है जो गौ के गोबर और मूत्र से बनाई गई है, जो कि पवित्र है एक तरह से, अपने आप में बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है, बहुत ही बढ़िया प्रयास और लोगों के लिए अगर कहें तो एक बहुत बड़ा काम भी है, जो इसको बनाएंगे कलाकार उनके लिए रोजगार भी है। तो ये कई चीजें हैं, एक तीर से दो नहीं काफी निशाने हैं। तो बड़ा अच्छा लगा हमें ये देख के, बहुत ही खुशी हुई, बहुत सत्कार आप सबका। गुरुजी एक रिटर्न गिफ्ट हम लोगों को चाहिए आपसे, एक रिटर्न गिफ्ट आपको हम लोगों को चाहिए आपसे। रिटर्न गिफ्ट ये होगा गुरुजी कि आप फेसबुक पे हम लोग देखते हैं कि आप लोगों को इतना प्यार बांटते हैं, इतनी आप वहां पर लोग फॉलोअर हैं आपके, तो आप ये इस चीज का अगर फेसबुक पे भी अपने आप बोल दें तो लोग बहुत उत्साहित होंगे और लोगों में जागरूकता आएगी। जी फेसबुक पे हमें लगता है लाइव जा रहा है। जी बिल्कुल, तो हम आप सबसे हाथ जोड़ के प्रार्थना करेंगे कि गणपति जी का गणेश जी चतुर्थी आने वाली है, बजाय आप प्लास्टिक को समुन्द्र में बहाते हैं और उसमें पता नहीं कितनी मछलियां मर जाती हैं, क्यों ना ये अगर गौ माता के मूत्र से गोबर से मूर्ति बनाएंगे, अगर ये पानी में भी अगर बहा देंगे तो पानी प्योरीफाई होगा, नुकसान नहीं होगा, उसका फायदा होगा। तो ये जरूर आप लोग घर में इस तरह की मूर्तियां लाएं। मिलेंगी कहाँ, किस जगह होंगी, अगर हमें पत्रकार समाज बताएगा तो हम जरूर ट्विटर पे आपको ट्वीट कर देंगे, फेसबुक पे भी जरूर बता देंगे, क्योंकि रोज ही लाइव होते हैं, रोजाना ही लाइव हो रहे हैं। तो बहुत बहुत स्वागत आपका, जरूर इस पहल को अपनाइए और पटाखे की जगह अगर तालियां बजा लें, और हमें लगता है जी ये अगर 1.5 करोड़ हैं तो 3 करोड़ लोग ताली मार रहे हैं, हाथ ऊपर उठे हुए हैं, बड़ी खुशी की बात है। और जैसे आपने प्रण किया था कि हमने चाइना का सामान नहीं लेना, और बिल्कुल ना लें, ये आज फिर से आपको दोहराते हैं, मत लिया करो, हमारे देश में बनी ऐसी ऐसी चीजें लिया करो, देश में रोजगार भी बढ़ेगा और जो दुश्मन आंखें दिखाता आंखें भी बंद कर लेगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, जी बहुत स्वागत, अभिनंदन बहुत आपका, बहुत बहुत आशीर्वाद, जन्मदिन एक बार आपको, जी आशीर्वाद बेटा, आशीर्वाद बेटा, बहुत बहुत आशीर्वाद, जी थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। प्रेस कॉन्फ्रेंस के सिलसिले को हम अभी आगे और बढ़ाएंगे, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सर। अभी बात चलेगी, आपकी बात हो रही है, आप सबसे हाथ जोड़ के विनती की जल्द अपना स्थान ग्रहण करें, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू, आई रिक्वेस्ट एवरी मीडिया पर्सन टू कम डाउन प्लीज, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, I request everyone, every media person to come down. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, all the media persons. Please take your seat. We'll proceed with the press conference. Thank you, everyone. Thank you very much. Bahut aashirwad. Bahut aashirwad. जी गुरुजी मेरा नाम विनोद है, बैंगलोर से, वन इंडिया ऑफिस, माइक पास रखना। गुरुजी मेरा नाम विनोद है, बैंगलोर से। गुरुजी आई हैव अटेंडेड लॉट ऑफ इवेंट्स बट फॉर द फर्स्ट टाइम, दिस इज फॉर द फर्स्ट टाइम आई एम सीइंग अ लॉट ऑफ पॉजिटिव एनर्जी फिल्ड एवरीवेयर, एवरी सिंगल पर्सन इज फिल्ड विद अ लॉट ऑफ पॉजिटिव एनर्जी एंड दिस इज ऑल बिकॉज ऑफ यू।
because as a person, I have observed you today and yesterday that you are happy, cheerful, and you are very peaceful in life. And it is your personality which has made everyone the same here. But sadly, the same thing is not all across India, especially in cities where I stay. There's a lot of pressure, lot of tension, lot of worries. So what do you think, according to you, would people in city be happy, peaceful, just like people here? If you can give us some tips regarding that, that would be very helpful. हम रोजाना ही टिप्स दे रहे हैं और अभी आपको बताते हैं. रोज यहाँ आने से पहले पीछे जो बिल्डिंग है जिसका नाम सचखंड हॉल है, हम वहाँ पे जाते हैं और वो टिप्स जो दी जाती हैं वो अब तक 40,000, 6 दिन में 40,000 लोग उससे ड्रग भी छोड़ गए हैं, टेंशन भी छूटती है. वो टिप्स हैं गुरु मंत्रा, मेथड ऑफ मेडिटेशन, कपड़े नहीं बदलने, धर्म नहीं बदलना, पैसा नहीं देना, जमीन जायदाद नहीं देनी, जिस धर्म में जैसा पहनावा आपको लगे ठीक है, बस वॉकिंग टाइम, स्लीपिंग टाइम, एनी टाइम यू डू द मेथड ऑफ मेडिटेशन, जिसे पुरातन टाइम से गुरु मंत्रा यानी भगवान के वर्ड्स, जब उसको दोहराते हैं तो ये जो 1.5 करोड़ लोग बैठे हैं इनके चेहरे खिल जाते हैं, तो आपके भी जरूर खिलेंगे. ईश्वर ने चाहा, उससे बड़ी टिप्स हमने सीखी नहीं. हम बचपन में 5 ईयर ओल्ड थे जब हमने वो मेथड ऑफ मेडिटेशन लिया और तब से हमें ना तो नींद की कोई इच्छा होती है ऐसी कि बहुत ज़्यादा लेनी है, ठीक है 4 घंटे 3 घंटे, और कभी आराम की जरूरत नहीं होती. हाँ डॉक्टर साहब कह दें तो फिर हम आराम, लेकिन कुछ ना कुछ करते रहते, लेटे लेटे भी लगे रहते कुछ ना कुछ करने में. तो इसलिए हमें लगता है कि ये चीज हर किसी के अंदर आ सकती है अगर वो गुरु मंत्रा से जुड़ जाए. तो वो टिप्स है, वो छोटे से 3 शब्द हैं, कल को भी वो दिए जाएंगे. अगर आपके पास पॉसिबल हुआ, टाइम हुआ, तो आप उसको रिपीट करके देखिएगा, 100% रिजल्ट आता है. जी जी, बहुत स्वागत यूथ, आप आशीर्वाद. गुरुजी, मैं संदीप सीमार, हरियाणा यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, हिसार से जिला प्रधान. बहुत स्वागत बेटा. गुरुजी, सबसे पहले तो सरोज जाट खाप के जितने भी यहाँ प्रधान, जितने भी समाज के लोग आए हैं, गठवाला खाप के लोग आए हैं, उन्होंने जो आपको सम्मान दिया है सबसे बड़ा पगड़ी का, उन खाप के नेताओं का मैं आभार प्रकट करता हूँ. और गुरुजी, आपकी जट्टू इंजीनियर जो फिल्म देखी थी उनसे मुझे एक डायलॉग याद है कि अनपढ़ जाट पढ़ा जैसा, पढ़ाली का जाट खुदा जैसा, और जब कोई जाट स्वयं हेडमास्टर हो तो साइंस के बाप जैसा. और आज सरोज जाट खाप, समस्त सरोज जाट खाप, गठवाला खाप, और उनका एक बहुत बड़ा सम्मान जो आपको मिला है. और वैसे तो गुरुजी, जट्टू इंजीनियर फिल्म में आपने खेतीबाड़ी के संबंध में बहुत से टिप्स दिए हैं. दुनिया का सबसे बड़ा बायोगैस जो प्लांट है वो भी टेरा सच्चा सौदा सिरसा में बना हुआ है आपके रहनुमाई में. तो गुरुजी, मैं चाहता हूँ खेती बाड़ी के संबंध में और क्या टिप्स देना चाहते हैं, क्योंकि हमारे जो गुरुजी हैं वे भी एक बड़े पारंगत हैं इस दिशा में. तो गुरुजी, आप क्या संदेश देना चाहते हैं खेती बाड़ी के लिए? जी, जैसे आपने अभी बताया कि जट्टू इंजीनियर का डायलॉग भी आपने बोला, बड़ा अच्छा लगा कि आपको वो डायलॉग इतना पसंद आया, क्योंकि हमारे तो गांव में ये चीजें बोली जाती हैं और बड़ी मशहूर है, पुरातन है. ये किसी समय में कुछ हुआ था, इसके पीछे स्टोरी है कि किसी से कुछ काम सही नहीं हुआ था तो एक जाट जमींदार ने वो चुटकियों में काम कर दिया था, तो इसलिए वो चीज बनी थी. रही बात किसान जमींदार, सबसे पहले जरूरी होता है कि आप अपनी माटी की जांच करवाओ. जब तक माटी की जांच नहीं होती, कुछ भी बीज डालते रहो,
13 अलग अलग तरह की फसलें पैदा की एक ही टाइम में, जो आज तक कोई कर नहीं पाया। अगर किसान 5-6 भी बीज लें और उसके बाद 6 महीने जमीन को खाली छोड़ दें, उसमें कई होते हैं जैसे गवार है या और भी खरपतवार भी अगर पैदा होगी, तो बड़ी होने पे उसको बो दें और प्लाऊ से उसको माटी के नीचे कर दें तो खाद डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगली बार वो धरती में इतनी पावर होगी कि जो भी बीज डालेंगे पटाक से वो फूलेगा फलेगा। तो इस तरह से बहुत सारी चीजें हैं। और आपने अभी बोला बायोगैस प्लांट, तो जो मुंबई से सज्जन आए थे पत्रकार समाज, हाँ, उन्होंने जो गऊ का बनाया, तो हम इन्होंने देखी होगी जट्टू इंजीनियर, उसमें हमने गऊ का गोबर, भैंस का गोबर, उनका मूत्र और आदमी का टॉयलेट और उसका मूत्र, उनको मिला के उनमें पानी डाल के बिजली पैदा करी है, उससे गैस बनाई है, 300 किलोवाट का जनरेटर चलाया है, वो आपने देखा है, वो रियल है, यहाँ आश्रम में है, आप देख सकते हैं कभी भी। तो हम चाहते हैं कि जितने भी जाट जमींदारों को लगता है कि खेती अच्छी नहीं चलती, तो बड़े गांव में वो उस सिस्टम को लगा लें, खुद की बिजली हो जाएगी, खुद के ट्यूबवेल फ्री में चलेंगे, लाइटें खुद की जलेंगी और यहां तक चूल्हे भी अपनी गैस से ही जलेंगे। तो इस तरह हम देश की तरक्की में साथ देंगे सब लोग मिलके, और देश आगे तरक्की करेगा अगर ये चीजें अपना लें। तो हमें लगता है कि हमें ये चीजें अपनानी चाहिए, और देश अगर तरक्की की तरफ बढ़ रहा है तो हमें भी कदम मिला के साथ देना चाहिए। बहुत आशीर्वाद, बहुत स्वागत। हेलो जी, गुरुजी मैं मनीष मुंबई मीडिया से हूँ। हाँ, वैसे हमारा काम पत्रकारिता है, तो एक सवाल जो है वो सबसे पहले आपसे पूछना चाहूंगा कि अभी हमने फिल्म का पोस्टर देखा जी, तो अब मुंबई आने का कब इरादा है? मुंबई भी जरूर आएंगे, जरूर आएंगे, और सीपीजी से कहेंगे कि आप चाहे एज ए प्रोफेशनल ना मिले, एज ए इंसान हमसे जरूर मिलिएगा, हम बैठ के बातें करेंगे, क्योंकि उस लिहाज से फकीर के सारी औलाद होती है, तो आप हमारे बच्चे हैं, हम चाहेंगे जरूर बैठ के बातें करें और समाज को और आगे बढ़ाने के लिए आगे आए। तो जरूर ईश्वर ने चाहा आपके वहां आके भी दर्शन करेंगे, आपने हमारे किए, हमने आपके दर्शन किए, पूरे 1.5 करोड़ राम नाम का जाप करने वालों के दर्शन किए, बड़ी खुशी होती है हर किसी को देख के, हर किसी को खुश देख के। जी गुरुजी, मेरा अगला सवाल नहीं है लेकिन एक बात मैं कहना चाहूंगा कि मैं यहाँ 2 साल से आ रहा हूँ और जो यहाँ का मैनेजमेंट है वो देखने के बाद बहुत बार बार सवाल उठता है कि इतने बड़ी तादाद में लोग आते हैं फिर भी इतने अच्छे तरीके से मैनेजमेंट किया जाता है यहाँ पर कि उसके लिए लफ्ज़ नहीं है कि तारीफ की जाए। और हम मीडिया से हैं तो जो हमें संभालते हैं सीपी अरोड़ा साहब हुए, हरदीप वालिया साहब हुए, तो मैं तारीफ करना चाहूँगा जो सबके सामने खड़ा हूँ कि बहुत अच्छे तरीके से मैनेज करते हैं, वरना गड़बड़ियाँ तो वहाँ भी हो जाती हैं जहाँ 30-40 लोग होते हैं। जी बिल्कुल सही कहा आपने, थैंक यू सर जी, आशीर्वाद। और एक बात हम बताना चाहेंगे, ये जो 1.5 करोड़ साध संगत आती है, इनको जब लंगर खिलाने लगेंगे, अभी लगे होंगे, तो लगभग 10 लाख सेवादार हैं जो खाना खिलवाते हैं और 50 मिनट में खाना खिला देते हैं। तो इस तरह ये अपने आप में मैनेज हैं कि नहीं हिलना, नहीं थूकना, नहीं इधर जाना, नहीं किसी की खेती खराब करनी, किसी की फसल खराब नहीं करनी, बाथरूम जाना है तो वहीं जाना है, किसी के खेत में जाट जमींदार के भाई के दुकानदार के किसी का भी कोई काम खराब नहीं करना। तो ये अपने आप में मैनेज ईश्वर की तरफ से, राम की तरफ से है, और बाकी जो सेवादार है वो भी बहुत मेहनत करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं, सबको बहुत आशीर्वाद। जी गुरुजी को मेरा प्रणाम। प्रणाम सर, मैं मनोज धीमान हिमाचल प्रदेश के जिला कांगड़ा का रहने वाला हूँ जी बेटा, और धर्मशाला में न्यूज 18 के साथ काम करता हूँ। गुरुजी मैं आपके इस कार्यक्रम में पहली बार आया हूँ और यहाँ आने का सौभाग्य मिला है, और इसके पीछे सबसे बड़ी प्रेरणा जो है वो मेरे बड़े भाई प्रवीण शर्मा जी हैं जिन्होंने यहाँ आने का मौका दिया और यहाँ आया हूँ। मुझे इतनी सारी संगत देख के बहुत अच्छा लग रहा है कि आपकी इतनी अनुशासित प्रेमी हैं ये और अनुशासन के साथ चल रहे हैं, और जिस तरह से ये सेवादार आपके काम कर रहे हैं एक बहुत बड़ी बात है। और आपसे मेरा एक सवाल रहेगा, कल मैंने आपकी डॉक्यूमेंट्री देखी जिसमें आपने गरीबों के लिए, सफाई के लिए बहुत अच्छे अच्छे काम किए हैं जन कल्याण के, तो आप हिमाचल में भी आते हैं
और हिमाचल में देखा जाए तो जिला कांगड़ा बहुत बड़ा ज़िला है और उसमें गरीबी जो है वो है, हर देश के हर कोने कोने में गरीबी है। तो वहाँ भी जो लड़कियाँ हैं वो पढ़ नहीं पाती हैं या बच्चे नहीं पढ़ पाते हैं, जिस तरह से आपने अन्य राज्यों में अन्य जगहों पर स्कूल खोले हैं, तो क्या आपका कोई विचार है जो हिमाचल में भी ऐसे स्कूल खोले जाएंगे? जी बिल्कुल विचार है और हिमाचल में स्कूल जरूर खोलेंगे, ये हमने सोचा हुआ है। इस बार भी हम इस बारे में चर्चा कर रहे थे कि खुलेगा कैसे, ताकि पूरी मैनेजमेंट यहाँ जो संभाल रही है। और आपको बता दें 10th में इस बार 200 से ऊपर बच्चे थे, प्लस टू में भी 300 से शायद ऊपर थे बहुत हमारे गर्ल्स स्कूलों में। और हमने देखा उनमें बच्चों ने गजब ये किया, CBSE बोर्ड में सारे के सारे मेरिट में आए हैं, किसी की फर्स्ट डिवीजन ही नहीं है, सारे मेरिट है, 100% मेरिट। और यहाँ एक सिखाया जाता है, नकल कभी ना करना, चीटिंग नहीं करनी, चाहे फेल हो जाओ। तो बच्चों ने उसको फॉलो करते हुए ये किया है। और कैनवेज यूनिवर्सिटी लंदन के यहाँ स्कूल हैं, उनमें भी यूनिवर्सिटी लंदन में टॉप किया है यहाँ के बच्चों ने, देहाती बच्चों ने, जो अपने आप में बहुत बड़ी बात है जी। तो वहाँ भी जरूर देखेंगे। और आपके भाई साहब तो बहुत बार हमें मिलते हैं, कहीं जब भी हम गए हमें नहीं याद कि ये नहीं मिले होंगे, हर बार मिलते हैं एज ए पत्रकार, एज ए इंसान, तो हमें बहुत खुशी होती है, बहुत आशीर्वाद। प्रवीण कुमार पालमपुर से पत्रकार जी, जी प्रवीण जी, सबकी तरफ से हिमाचल की तरफ से जन्मदिन और स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर आपको बहुत बहुत बधाई। सबसे पहले तो मेरा सवाल ये है कि आपने वहाँ पर हिमाचल में जिस प्रकार से हिमाचल को सुंदरता के लिए या टूरिज्म के लिए जाना जाता है, और आपने वहाँ पर दो फिल्मों की शूटिंग की हुई है, तो क्या भविष्य में भी वहाँ पर कोई और फिल्म की शूटिंग करने का इरादा है, या उसमें कुछ आपकी तरफ से कोई टूरिज्म के लिए कोई ऐसा कोई विचार आगे कर कोई है? जी हम फकीर हैं और एज ए एक्टर हमें नेचर, एज ए इंसान हमें नेचर बहुत ज़्यादा पसंद है। और हिमाचल की जो नेचर है वो तो गजब है, वहाँ जो प्रकृति है ऐसी प्रकृति कहीं दिखने को नहीं मिलती। यहाँ हम लोग जाया करते हैं, रुका करते हैं, बर्फ़ के पहाड़ हैं आप तो जानते हैं, उसके साथ छोटे पहाड़ हैं, फिर उससे छोटे पहाड़ हैं, और गहरी गड्ढे हैं और समतल जगह है, तो बड़ा वहाँ एक जब जाते हैं तो अलौकिक अनुभव होता है, उस ईश्वर की कलाकारी का अनुभव होता है, कैसे उसने ये नाप नाप के चीज़ें रख रखी हैं। तो ईश्वर ने चाहा, फिल्म का भी जरूर वहाँ सोचेंगे, और बाकी जो हम कर पाएंगे सफाई महाभियान है, जो भी कर सकते हैं, बाकी तो सरकारों ने करना है, लेकिन जो एक एज ए फकीर एज ए इंसान हम कर सकते हैं, वो अपनी तरफ से नशा छुड़ाना, बुराइयां छुड़ाना, उसमें लग जाएंगे, जरूर ये काम करेंगे। आशीर्वाद। गुरु जी मैं वीरेंद्र मिश्र मुंबई से जी, सबसे पहले जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई आपको, आशीर्वाद। अभी आपका फिल्म का पोस्टर दिखा गुरुकुल का, बहुत ही अच्छा रहा। जहाँ तक इस सब्जेक्ट के बारे में मुझे पता है, एक बड़ा अनंत कथा कहानी है, बहुत बड़ी कहानी है, तो ऐसे विषय को 3 घंटे में समेटना कितना सहज रहा आपके लिए, या इसके बाकी कहानियाँ और भी कड़ियों में देखने को मिलेंगी? जी आपने जो कहा बहुत बड़ी बात कही है और बिल्कुल सच कही है, इतनी मुश्किल आई हमारे पसीने छूट गए कि 3 घंटे में इतनी चीज को समेटना असंभव है, इसलिए इसकी बहुत सारी कड़ियां बनेंगी। हमने दूसरी कड़ी की स्टोरी भी लिख ली है, आपको बता दें ऑनलाइन गुरुकुल की स्टोरी फर्स्ट और सेकंड हमने लिख दी है, फर्स्ट की शूटिंग होगी, सेकंड अभी है। तो क्योंकि लोग कहते हैं गुरुजी आप सीरियल क्यों बनाते हो, हम क्या करें, हमारे सब्जेक्ट ही ऐसे जो एक में आते ही नहीं, तो इसलिए वो सीरीज बनती चली जाती है आगे से आगे। तो ईश्वर ने चाहा वो भी जरूर आपको देखने को मिलेगी जी। मैं डॉक्टर सुरेंद्र धीमान हूँ चंडीगढ़ से। जी डॉक्टर साहब स्वागत, आपको जन्मदिन की बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। आपको भी आशीर्वाद डॉक्टर साहब। समाज से जुड़े 3 सवाल हैं, एक तो आपसे राष्ट्रीय परिदृश्य जो है आज की स्थिति में, चाहे पाकिस्तान और चीन का, और चाहे हमारे देश के अंदर की परिस्थिति का, और चाहे नोटबंदी के बाद हुई स्थिति का, एक तो इस पर मैं आपकी प्रतिक्रिया जानना चाहता हूँ। नंबर दो, हमारे देश में अब जैसे जैसे आप क्योंकि देख रहे हैं, माँ बाप भी, भाई भी, मामा भी, पड़ोसी भी, मतलब दुष्कर्म की घटनाएं इतनी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही हैं, इस पे कैसे काबू पाया जा सकता है,
और तीसरा जो आपका स्वच्छ भारत अभियान बाद में देश का बन गया, आपका तो बहुत पहले चल रहा है, चंडीगढ़ में सुखना लेक जो चंडीगढ़ की जीवन रेखा मानी जाती है उसमें आपका एक प्रोग्राम था कि उसमें जो मिट्टी है गाद है उसको बाहर निकालना था, मई के महीने में वो 3/4 सूख जाती है। अब अगला कार्यक्रम आपका कब होगा, क्योंकि पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट के जजेस भी इस बात को टेकअप कर रहे हैं कि उसका गाद को बाहर निकाला जाए, और मुझे लगता है जब तक आपकी सेना वहां पर नहीं जाएगी वो गाद निकालना मुश्किल है। जी, आपका लास्ट क्वेश्चन की उसकी सफाई की जाए तो सांसद क्या कहती है? जी आशीर्वाद, हाथ नीचे कर लीजिए। जमुना जी की सफाई की जाए, आप लोग क्या कहते हैं? जी हाथ नीचे कर लीजिए। तो ये आपने जो कहा हम बिल्कुल तैयार हैं उसके लिए, और उसके लिए जो भी कागजी कार्रवाई है डॉक्टर साहब को हम कहना चाहेंगे, और आप भी डॉक्टर हैं, कि मिलके वो चीज पूरी कर दीजिए कि हम वहां जाके सफाई कर सकें, तो फिर हमें नहीं लगता कि उसमें ज्यादा समय लगेगा, ईश्वर ने चाहा तो, बाकी तो राम जाने, क्योंकि वो स्थिति देखी जाएगी क्या वो मशीनों से करना पड़ेगा या इंसान ही कर सकते हैं। जी उसे मशीनों से ही करना पड़ेगा, बहुत लंबी चौड़ी झील सुखना झील है। जी जी, उसमें इंसानी काम कम जेवीसी भी ज्यादा है, और प्रशासन के पास जेसीबी इतनी कम होती है तो थोड़ा सा ही खुदाई कर पाते हैं। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि साध संगत के पास इतनी जेसीबी है, जगह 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 साध संगत के पास भी बहुत है, तो अगर हम मिलके निकालेंगे तो हमें लगता नहीं कि ज्यादा देर ये चीज करनी पड़ेगी, तो आप जरूर मिलके ये बात कीजिएगा। बाकी आपने जो पहला सवाल किया था कि देश परिदृश्य है, देश की जो परिस्थितियां हैं, हमें लगता है कि देश में बहुत चेंजेस आ रहे हैं, ये हमने देखा है, बहुत चेंजेस आ रहे हैं। नोटबंदी हुई जो कभी कोई सोच भी नहीं सकता था, कईयों ने कहा कि गुरुजी गरीब को परेशानी, गरीब के पास तो 1000 का नोट ही नहीं होता, 500 का भी नहीं होता, हमने देखा है 100 रुपया, 10 रुपये, 20 रुपये, बेचारा 5 रुपये, यहां तक कि आज भी 50 पैसे रुपया मिल जाए तो उसको भी नहीं छोड़ता, बड़ा बड़ा खुश होता है, तो उनको परेशानी नहीं आई, परेशानी आई जिनको आप सब जानते हैं डॉक्टर साहब, उनको परेशानी आई, पर ये एक बहुत बड़ा बदलाव है, हमें लगता है ये होना चाहिए था जो कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने किया, अच्छी चीज हुई है, समाज के लिए बदलाव आ रहे हैं, वो अच्छे हो रहे हैं और बदलाव आएंगे आने वाले समय में, जिसको जो जरूरत है वो मिलना चाहिए, जिसका जो हक है उसको वो मिल जाए तो ये भी जरूरी है, किसान को किसान का हक मिलना चाहिए, कि जिमीदार को यही होता है कि बिचौलिया ना हो, अगर जिमीदार की फसल को डायरेक्ट सरकार खरीद ले, अब जिमीदार हम जिमीदार रहे हैं, हम फसल बेचते थे 6 महीने मेहनत करते हैं और जाके दुकानदार को फसल दे देते थे, वो पैसा मिलता था 300 रुपये, और जब वो दुकानदार हमारे दोस्त थे हम उनको कहते आप क्या लोगे, कहते हम तो लेंगे 550। हमने कहा यार हमने 6 महीने खून पसीना एक किया, उसमें कितनी दिहाड़ी कट गई, कितना कुछ हो गया, हमें मिला 300, उसमें बचा कितना 100, और आपने पंखे के नीचे बैठ के, एसी तो तब नहीं होते थे, कि हवा खाई, बढ़िया मजे लिए, और आप बैठे बैठे 250 रगड़ गए, तो मतलब अगर वो 300 की जगह किसान को 450 भी मिल जाए, बाकी गवर्नमेंट रखे, तो हमें लगता है वो बीच का जो है व्यापारियों के लिए, और बहुत व्यापार है हमारे देश में, बहुत कुछ किया जा सकता है, तो ये एक जिम्मेदार की स्थिति सही हो सकती है। इस तरह के कार्यक्रम हमें लगता होंगे, शायद ईश्वर ने चाहा आने वाले टाइम में, जिस तरह से सफाई महाअभियान हो रहे हैं, बेटी बचाओ अभियान चल रहे हैं, जगह जगह ये चीजें चल रही हैं, तो ये बहुत ही अच्छा बदलाव आ रहा है, क्योंकि इतनी देर की चीज है उसको चेंज करने में टाइम तो लगता है, हमें जो लगता है। बाकी पाकिस्तान और चाइना की जो बात है, वो आपस में मिली भगत कर रहे हैं, तो हमारे भारत के लोग जो कि अरब से ऊपर हैं, अगर बायकॉट कर दें चाइना के सामान का, हमने पिछली बार बोला था और आज भी बोला है, पिछली बार बोला था तो उनके आर्थिक मंदी आ गई थी, ईश्वर ने ऐसा किया था, और इस बार बोला है, हमें लगता है राम जी फिर कृपा करेंगे, फिर से मंदियां मुंदियां शुरू हो जाएंगी, और वो अपना प्रजा का पेट पालने में लग जाएगा बजाय किसी पे युद्ध करने के, क्योंकि हमें जो लगता है डर वो ये है, ये युद्ध नहीं होगा, अगर छिड़ा तो फिर ये महायुद्ध होगा, हमें जो लगता है, हमें ये फील आ रही। और एक कल किसी ने हमसे एक सवाल आया, हमारे पास पर्ची आई अभी भी पड़ी है, कि गुरुजी
आपने कहा नाइन्थ में नॉन मेडिकल थी, उस बच्चे ने सवाल किया, शायद उनको पता ही नहीं है, कहते गुरुजी नॉन मेडिकल साइंस तो टेंथ में लगती है, तो हम 1983 की 82 की बात कर रहे हैं। उस समय हमारे क्या होता था, नाइन्थ में हमारे पहली बार खुला था राजस्थान में, हमारे गांव में छोटे से, एग्रीकल्चर, नॉन मेडिकल, कॉमर्स और आर्ट, चार सब्जेक्ट थे, तो वो नाइन्थ में लग जाते थे, फिर टेंथ में होता था और फिर ग्यारहवीं, ग्यारहवीं के बाद सीधा कॉलेज होता था, प्लस टू नहीं होती थी, प्रेप होती थी उस वक्त, हाँ तब नहीं होती थी जी। तो कईयों को ये हमारे पर्चियां आई, गुरुजी ऐसे थोड़े ना होता है, आप नाइन्थ में, तो वो भी हम बताना चाह रहे थे कि भाई ऐसा था, आप चेक कर लो, ये चीज होती थी जी, आशीर्वाद। और तीसरा जो दुष्कर्म वाला था जो जी, तो वो हमें लग रहा है कि हमने जो कल बोला था कि शिक्षा में अगर वो इंसानियत की शिक्षा आ जाए कि बचपन में, बाकी रोकने के लिए तो गवर्नमेंट जो कर रही है ठीक है, लेकिन अगर बचपन में बच्चों को ये पता चल जाए कि जैसे एच फॉर ह्यूमैनिटी क्या होती है, अगर इंग्लिश ही पढ़ाना है, कि इंसानियत वो होती है जो किसी को दुखी देख के, तड़पता देख के उसका दुख दर्द दूर करना, ना कि उस पे हंसना या वीडियो बनाना, तो हमें लगता है बचपन में अगर बच्चे ये सीखेंगे तो बड़े होके दुष्कर्म नहीं करेंगे। धन्यवाद जी। गुरुजी मैं कुमार मोहन बॉम्बे से, बॉलीवुड टीवी रिपोर्टर से जी, मेरा एक सवाल है। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आपको जो सम्मान खाप सोसाइटी ने दिया है बहुत दिल खुश हुआ, क्योंकि आप उसको डिजर्व करते हैं और आपने बहुत इतने अच्छे काम किए हैं। जब भी आप यहाँ पे आते हैं हम देखते हैं कि आपकी उपलब्धियाँ, उससे हमारी अपना हमें बहुत दिल को तसल्ली मिलती है, हम अच्छी जगह पे आए हैं, कुछ बहुत सीखने को मिलता है। उसके लिए दूसरा मैं कहना चाहता हूँ गुरुजी, आज मैंने जो ऑटोमोबाइल का देखा आपका, जो नया इन्वेंशन गाड़ियों का आपने किया है, मैं मुझे लगता है क्या है, काफ़ी लोग इंडिया में ये विदेशी गाड़ियाँ मंगवाते हैं, तो ये इतना आप इन्वेंशन इतनी आपने अपना आज देखा, मैंने जो आपका अपना इसमें रील भी देखी हमने, एड फिल्म भी देखी हमने, और आपका वहाँ पे मेला में भी देखा कि वहाँ पे काफ़ी गाड़ियाँ लगी हुई आपकी इन्वेंशन, तो आप उस दिशा में भी, क्योंकि देसी हम सोचते हैं तो फॉरेन की चीज़ें क्यों ले, जब हमारे पास आप इतना अच्छा, आपका आपका इतना बढ़िया इन्वेंशन है, तो उसके लिए भी आपको मैं मुबारकबाद देता हूँ। आप उसमें उस दिशा में सोचें कि देसी गाड़ियाँ भी बने, क्योंकि अब ऐसा इन्वेंशन क्या है, इतनी अट्रैक्टिव गाड़ियाँ हैं, देख के बहुत अच्छा लगा, उसके लिए ढेर सारी शुभकामनाएं आपको जी। आपने जाट खाप का बोला तो हम उनका धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने हमें सत्कार किया, और वो भी सत्कार के काबिल हैं, बुजुर्गवार नौजवान जो भी चल के आए उन सबका बहुत सत्कार। फिर से आप सबको बहुत अच्छा लगा। और दूसरी बात गाड़ियों की, हमने बहुत सारे डिज़ाइन बनाए हैं और हम एक कोशिश कर रहे हैं कि जो आपने सोलर सिस्टम से देखा गाड़ियां चलती, क्योंकि सूरज हमारे पवित्र वेदों में लिखा है कि बहुत पावरफुल है, इससे जितनी मर्जी एनर्जी ले लो। और एक हम जिम का साइकिल बना रहे हैं, वो इस टाइप का साइकिल है कि अगर आप उसे आधा घंटा घंटा चलाएंगे तो दो बैटरी या एक बैटरी चार्ज हो जाएगी, तो आपका इन्वर्टर चलता रहेगा घर में, पैसा एक नहीं लगेगा और एक्सरसाइज होती रहेगी। तो ऐसी चीजें हम बना रहे हैं, और जैसे ये मॉडल अच्छे बन के तैयार होंगे तो उसको देश के लिए समर्पित कर देंगे, तो ताकि पूरे देश में वो चीजें चल सके, तो हम उस पे लगे हुए हैं जी। बहुत स्वागत, बहुत आशीर्वाद। आप अभी जो हमने टेलर आपका पोस्टर देखा हमने, वो उसमें MSG ऑनलाइन गुरुकुल है, तो ये सीक्वल है आपके MSC की, क्योंकि MSC के दो पार्ट हम देख चुके हैं, तो उसी का सीक्वल है। और ये क्योंकि ये बहुत विराट सब्जेक्ट है, जैसे हम लोग जितना भी जानते हैं गुरुकुल में डिसिप्लिन, जो बाकी जो अपना पहले जो आज से 50 साल पहले 40 साल पहले बच्चों को पढ़ने के लिए गुरुकुल में भेजते थे, तो उस थोड़ा सा विषय में, क्योंकि ये बड़ा इतना विराट। और एक रिक्वेस्ट भी है आपको कि 3 घंटे जैसे आपने कहा ये फिल्म 3 घंटे की बन रही है, क्योंकि आप हमारे गुरु हैं और हमको अटूट प्यार है आपसे, तो ये निवेदन है कि अगर हो सके सीरीज करिए, 2 घंटे की फिल्म करें, क्योंकि 3 घंटा जो है ना बहुत लंबा पड़ जाता है, तो निवेदन है ऐसा, आप तो बहुत समझदार हैं जी, तो जी जी निवेदन है कि आप 2 घंटे का करें और सीरीज कर लें 1 और 2 आगे जी, आपने जो कहा निवेदन है मेरा, बिल्कुल सही कहा, आगे से हम 2 घंटे का रखेंगे। लेकिन आपको बताएं ये 4.5 घंटे की फिल्म शूट हो गई थी, उसको हमने और बेटी ने बैठ के, वो एडिटर है एक हमारे एडिटर और थे, तो हमने बैठ के बड़ी मुश्किल से इसको 3 घंटे यानी 1.5 घंटा कम किया।
लेकिन जो आपने बोला कि आगे सीरीज बन, लेकिन इस कहानी ऐसी है, 3 घंटे कब गुजर गए, हमने कितने लोगों को, डायरेक्टर को दिखाया सबको, वो कहते पता ही नहीं चलता। स्टोरी लाइन इतनी पावरफुल है कि आदमी अगर एक बार देखना शुरू करेगा वो कहेगा खत्म हो भी गई, ये शब्द जरूर निकलेंगे ईश्वर ने चाहा तो। और आप सबका बहुत स्वागत है, आप सबका, सारे जो मीडिया पर्सन आए हैं बहुत सत्कार है, सब लोग खाना खा रहे हैं। तो अगर खाना ले लिया क्या आप सबने, यहां खाना ना आया हो तो हाथ खड़ा करें, ये सामने खाना नहीं आया भाई, इस साइड में लंगर भोजन अभी शुरू किया नहीं क्या, समझ नहीं आ रही, चल रहा है तो थोड़ा बहुत पीछे से, क्योंकि 1.5 करोड़ लोग हैं, 50 मिनट या मतलब ऐसा टाइम लग जाता है, तो हमें लगता है उस समय आप खाना खाते रहिए, और इसके बाद क्या चाहते हैं आप, एक बार खाना खा लो। बड़ी स्क्रीनें यहां टीवी के साथ 34 लगी हुई हैं जी, ये आपकी यहां हमारे पास जो आई है सूचना, और जो नशा छोड़ने वालों की गिनती 39,505 हो गई है 6 दिन में, ये भी आपको बताना था। और जो हमारे पास मीडिया आया है मुंबई से, गुजरात, बेंगलोर, हैदराबाद, मेरठ, चंडीगढ़, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, इंदौर, दिल्ली, बठिंडा और दूर दराज से आए हैं, और बधाई तो आप सबको भी, बहुत बहुत आशीर्वाद, बहुत स्वागत। तो आपसे गुजारिश है, वैसे तो कई मीडिया तो ऐसा, मुंबई वाले तो खास करके लेट नाइट जागने के आदि हो जाते हैं तो आपसे गुजारिश है पूरा प्रोग्राम देखिएगा, आज प्रोग्राम में बहुत कुछ मतलब इंजॉयबल है, और ऑनलाइन गुरुकुल का भी एक चीज और हम आपको देना चाहते हैं, पूरे समाज को भी और आपको भी, तो वो भी आपको जरूर देंगे। तो आपसे गुजारिश है, प्रार्थना है कि आप इस आज जरूर थोड़ा सा देर रात तक जाग लीजिएगा, आपसे गुजारिश, आपसे प्रार्थना है, खाना खाइए, रफा हंस जाइए, वो कोई बात नहीं, अभी खाना चल रहा है जी। और अभी हाँ जी, खाना अभी चल रहा है, तो उस दरमियान आप क्या दिखाना चाहेंगे, या फिर हम भी खाना खा लेते हैं आपके साथ जी, खाना यहीं पे शुरू कर लेते हैं। एक मिनट में आपसे कुछ कहना चाहता हूं। और हम बस, हाँ जी आप, आपका, हाँ जी बोलिए, लास्ट में आप बोल दीजिए, आप चुप करें। मैं सिरसा से हूँ, भूपेश मेहता। हाँ बेटा भूपेश जी, आशीर्वाद। नमस्कार जी, नमस्कार। मैं पूरे परिवार के साथ आपके पास आया हूँ। हाँ आपको आते देखा था भूपेश जी। हाँ जी, तो बेटे की अभी शादी की थी और बहू को भी साथ लेकर आए हैं जी, उनको आशीर्वाद भूपेश जी के, बेटा वो आशीर्वाद, बेटा बहुत स्वागत, आपस में प्यार से रहना, भगवान करे आप आगे बढ़े, अच्छे कर्म करें बेटा, आशीर्वाद, स्वागत विराजे। गुरु जी मैं आपको जन्म दिवस की बहुत बहुत बधाई देता हूँ और शुभकामनाएं देता हूँ। आशीर्वाद बेटा। आपके अंदर एक अद्भुत शक्ति है, आप फिल्में भी बना रहे हैं और भी बहुत सी इंडस्ट्री चला रहे हैं और मानवता के भलाई के भी कार्य करते हैं, और इतनी अद्भुत शक्ति आपके अंदर कहाँ से आई, कैसे आती है, हमें आपसे थोड़ा गुर चाहिए जी। भूपेश जी आपको तो पता ही है, हमारे पास, हम एज एक इंसान हैं, लेकिन जो शक्ति है वो राम का नाम है, हम 100% सच कहते हैं दिलो दिमाग से, हम एज ए इंसान ही हैं, लेकिन जब उस राम से जुड़ते हैं तो फिर जो करना चाहते हैं ईश्वर अपने आप करवाता चला जाता है। तो हम उससे बचपन से जुड़े हैं, 5 साल के थे जब हम राम का नाम लिया करते थे, गुरु जी ने गुरु मंत्र दिया था, तो भगवान की शक्ति है जो सारे काम करवा लेती है, और हम में ऐसा कुछ अलग नहीं है, तो ये ईश्वर की कृपा है। हम दुनिया के किसी भी कोने में जाते हैं तो सरसा का नाम लेते हैं कि हम सरसा से हैं, तो जी बिल्कुल, सभी कहते हैं कि वही सरसा डॉक्टर MS जी हैं, तो आपने हमारे शहर का नाम बहुत मशहूर कर रखा है जी मेहता साहब, हमें बहुत गर्व है कि हम सरसा से हैं और आप सरसा से हैं जी जी, क्योंकि ये कर्म भूमि है तो उसका नाम लेते हैं, आशीर्वाद, बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये एक फोटो लेके आए हैं नौजवान, आशीर्वाद बेटा जी, बहुत आशीर्वाद जी, बहुत आशीर्वाद बेटा, आप रखना हमारी तरफ से, अगर देने आए हैं तो जरूर दे दीजिए। ये फोटो आपकी दिखा दी, ये आपने पेंटिंग की है या वैसे बनाया है, फ्रेमिंग आर्टिस्ट ने बनाई है, ये किसी आर्टिस्ट ने बनाई है सर, ये मैंने, बाबा जी मैंने ये धागे से बनाई है, सिलाई मशीन से। वाव वाव, वंडरफुल वंडरफुल। इसको बनाने के लिए मुझे 6 महीने का वक्त लगा।
ओ, फिर तो हम जरूर लेंगे, आपका इतना प्यार है इसमें, एक एक धागे में प्यार भरा हुआ है जी। ये सिर्फ मैंने आपको देने के लिए अपने हाथों से बनाई है, मैं आपको देना चाहता हूँ। जरूर जरूर, मैंने 6 महीने लगाए हैं इस पे। जरूर बेटा, ये बहुत बड़ी चीज है हमारे लिए, आपका प्यार 6 महीने आप इसमें लगे हैं तो ये अपने आप में बेमिसाल है जी बेटा। आशीर्वाद। और आप लोग भी, सब लोग खाना लीजिए, हम बस अभी आए आपके सेवा में और यहीं बैठ के खाना ले रहे हैं। अभी आए हम, एक चीज जो रहे वो रह गई है, अभी आपकी सेवा में लेके आ रहे हैं और फिर यहीं पे बैठ के खाना लेते हैं। उतनी देर आप कोई डॉक्यूमेंट्री थी, एक डॉक्यूमेंट्री है, अगर वो चला दे, खाना खाते खाते लोग वो देख लेंगे, जब हम खाना शुरू करेंगे तब डॉक्यूमेंट्री चला दीजिए, क्योंकि एक्ट नहीं देख पाएंगे उतना। तो हम इधर से उतर जाएंगे, वो फोटो लेनी है बच्चे से। बहुत ही खूबसूरत पेंटिंग, यहाँ एक कला का नमूना अलग से 6 महीने लगाए और सिलाई मशीन से वो चीज की। और हम कहते हैं कि हमारा भारत टैलेंट से भरा हुआ है। तो ये बजाज, क्या नाम, अरुण बजाज, ये नौजवान, तो इसका टैलेंट देखिए, सिलाई वाली मशीन से, धागे से फोटो बनाई है। तो ये टैलेंट नहीं तो और क्या है, पूरे वर्ल्ड में मिसाल नहीं मिलती ऐसी चीजों की। गजब गजब किया आपने बेटा जी। इन्होंने इसी चीजों में 5 वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाए हुए हैं, बहुत ही खुशी की बात। जी ये कह रहे हैं कि मैंने 6 फिट की एक मूर्ति बनाई थी जिसका मुझे वर्ल्ड रिकॉर्ड बना, और कह रहे हैं गुरुजी मैं आपकी 10 फुट की बनाऊंगा जिसका रिकॉर्ड कोई तोड़ ही ना पाए। जी बेटा स्वागत, बहुत स्वागत, भगवान खुशी दे। आशीर्वाद बेटा जी। जी प्रसाद, हाँ आप उधर से पकड़ लीजिए, आ जाइए। जोरदार तालियां बजाइए आप, बहुत ही बेहतरीन कला का नमूना आप देख सकते हैं, बिल्कुल रियल पिक्चर लग रही है, बिल्कुल रियल। गुरलीन, गुरलीन था यहाँ, एक टोकन ऑफ लव आप लेके जाना बेटा, इसका मूल्य नहीं चुकाया जा सकता लेकिन एक प्यार की निशानी है, आपको जरूर देंगे आप ही, इतनी कमाल की कला। और सबसे बड़ी बात है कि इन्होंने आज ही गुरु मंत्र भी लिया है जी, आज राम नाम से जुड़े हैं। आशीर्वाद बेटा, आशीर्वाद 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 बेटा, बहुत स्वागत, आशीर्वाद आशीर्वाद। तो हम सिर्फ 5 मिनट में आपकी सेवा में आ रहे, बैठ जाओ, लंगर भोजन जल्दी आ जाएगा और हम भी आपके साथ भोजन करते हैं, यहाँ बैठ के खाना खाते हैं, बस 5 मिनट में आए अभी। धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा। बैठे रहें इसी प्रकार प्लीज, 5 मिनट में ही पूजा गुरु जी वापस आएंगे, तो इसी प्रकार बैठ जाएं, बैठे बैठे ही लंगर भोजन ग्रहण करें। दोबारा बहुत ही जबरदस्त कार्यक्रम और भी बाकी हैं, आप बैठे रहें, जो भाई उठ रहे हैं बैठ जाएं प्लीज, प्रेम से बैठे बैठे ही लंगर भोजन ग्रहण करना है, आराम से बैठ जाइए, बैठे बैठे ही आपके पास लंगर आ जाएगा, भोजन आ जाएगा, पूरी श्रद्धा के साथ लंगर ग्रहण करें, जूठा बिल्कुल भी नहीं छोड़ना, जितनी आवश्यकता है उतना ही लें। चंद मिनटों में ही पूजा गुरु जी वापस आएंगे और बहुत जबरदस्त कार्यक्रम अभी बाकी हैं, इसलिए सभी प्रेम से बैठ जाएं, आपके पास ही पानी आ जाएगा, पानी वाले सेवादार पानी पिलाने की सेवा करते रहें पंडाल में, हर जगह पर घूम फिर कर पानी की सेवा करें। और लांगरी भाई आगे की तरफ, जिस तरफ हाथ खड़े थे यहाँ पहले वाले कैबिन में कुर्सियों के बाद,
यहाँ पर आ जाएं ज्यादा से। आराम से बैठे रहें सभी, बहुत खुशी की बात है, बहुत भारी तादाद में आप लोग आए हैं, हर जगह फुल है, कहीं भी कोई खाली नहीं है, दूर दूर तक आप बैठे हैं, स्क्रीनें लगी हैं, बहुत भंडारे की खुशियों का आनंद ले रहे हैं, तो इसी प्रकार बैठे रहें। पानी वाले सेवादार भी आपके बीच में आ रहे हैं, लंगर भोजन के लिए भी आपके सेवादार बीच में ही आ रहे हैं आपके पास, तो आराम से बैठे रहें, आराम से बैठ कर लंगर भोजन ग्रहण करना है। जैसा कि पूजा गुरु जी के आपने वचन सुने, लंगर सतगुरु जी का बेशकीमती प्रसाद होता है। कैसे लंगर खाने से ला इलाज बीमारियां तक ठीक हुई हैं, लेकिन निर्भर करता है आपकी श्रद्धा पर, आपकी भावना पर, इसलिए पूरी श्रद्धा के साथ लंगर ग्रहण किया करें। और जो रास्ते हैं पंडाल में सेवादारों के लिए, जो रास्ते छोड़े गए हैं वो रास्ते कृपया खाली रखें, ताकि लांगरे भाई जल्दी से आप तक पहुंच सकें। इन रास्तों में नहीं बैठना होता, जो रास्ते पंडाल में छोड़े गए हैं ताकि सेवादार आप तक पानी के लिए आ सकें, आप तक भोजन के लिए आ सकें, तो उन रास्तों में नहीं बैठना, वो रास्ते कृपया खाली रखें ताकि सेवादार जल्दी से आप सभी तक पहुंच सकें। खड़े न हो, आराम से बैठे रहें, बहुत ही प्रेम से आप बैठे हैं, सभी बहनों से भी, भाइयों से, सभी से निवेदन है इसी प्रकार बैठे रहें। और यहाँ साजियों के पास भी लांगरे भाई इधर भी आ जाएं। लांगरे आगे से आगे चलते रहें, भाइयों की तरफ जिस तरफ लंगर नहीं आया है तो हाथ ऊपर करें ताकि पता चल सके, बहुत जगह तो आ गया है। लांगरे भाई देख लें जिनके हाथ खड़े हैं इधर इस वाले कैबिन में, पीछे कहीं पर नहीं आया तो पीछे तो लगभग हर जगह लगता है कि आ ही गया, कुछ एक लोग हैं भाई हैं यहाँ पर इस कैबिन में इधर। और बहनों की तरफ जिनके पास लंगर भोजन नहीं आया, हाथ ऊपर करें, बहनों की तरफ हाथ ऊपर करें जिनके पास नहीं आया है, लगता है बहनों की तरफ तो हर जगह आ गया है। बहनों की तरफ जहां लंगर भोजन नहीं आया हाथ ऊपर करें, उस तरफ देख लें, उधर बहनें उधर देखो हाथ खड़े हैं, वहां पर जाएं बिल्कुल सामने उधर, ये 47-48 के बैक साइड में, वहां पर बहनों के जो हाथ खड़े हैं वहां पर जल्दी से पहुंचे। जल्दी करें लांगरे भाई, जल्दी से पहुंचे, बहने भी जल्दी से पहुंचो वहां पर 47-48 नंबर पिलर के पीछे, जल्दी से पहुंचे और सभी बैठ जाएं आराम से। बहुत जल्द पूजा गुरु जी चंद मिनटों में ही वापस यहां स्टेज पर विराजमान होंगे, और बहुत जबरदस्त कार्यक्रम अभी बाकी हैं, तो इसी प्रकार आप खुशियां मनाते रहें, बहुत ही जबरदस्त कार्यक्रम। और लांगरे भाई जल्दी से पहुंचे हैं हर जगह, बिल्कुल लगता है हर जगह पहुंच गए हैं। आराम से बैठ जाइए आप सभी, बैठ जाएं जो खड़े हो रहे हैं, बैठ जाएं प्लीज। बैठे रहें, पूजा गुरु जी पधार रहे हैं, तो सभी इसी प्रकार अपने अपने जगह पर बैठे रहें। यहाँ छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा एक कार्यक्रम यहाँ शुरू हो रहा है, छोटा सा बिल्कुल अरब विराम था।
जी आशीर्वाद। और डॉक्यूमेंट्री पहले देख लेते हैं, खाना हम भी लेते हैं, लाओ भाई प्लेट या कुछ भी। काले काले को आने दे, आजा। हमारे लांगरी हैं बहुत देर से, लाओ लाओ। बिल्कुल, देखिए किस तरह से ख्याल रखते हैं, किस तरह से बिल्कुल जो लंगर हम खा रहे हैं बिल्कुल आम सेवादार, और उसको उसके हाथ से यहाँ पर लंगर लेते हुए, जो लंगर आपने खाया वही लंगर है। हालांकि हमारे भाइयों ने थोड़ी सी कोशिश की थी कि लंगर दूसरा खिलाएं, लेकिन नहीं, वो सब जानता है। आपके बीच में जो लंगर आप खा रहे हैं वही लंगर फिर पिताजी अब खा रहे हैं। दंडन सतगुरु तेरा ही आसरा। चलिए एक डॉक्यूमेंट्री अभी देखते हैं, साथ साथ आप खाने का मजा लीजिए। पूज्य गुरुजी 32 नेशनल गेम खेलते हैं और लगभग इतनी ही गेमों के कोच भी हैं, तो कैसे वो कोचिंग देते हैं और कैसे उनकी कोचिंग से बच्चे अंतरराष्ट्रीय स्तर पर भारत का नाम रोशन करते हैं, आइए जानते हैं एक डॉक्यूमेंट्री के माध्यम से। खेल हमारे जीवन में अहम स्थान रखते हैं और उससे भी ज्यादा हमारे लिए अहम होते हैं खिलाड़ी। हम खिलाड़ियों को सर आंखों पर बैठाते हैं, खुद को उनका फैन कहलाना पसंद करते हैं। ये खिलाड़ी किसी एक गेम के होते हैं और उस गेम में इनके अपने खुद के फील्ड होते हैं। मसलन क्रिकेट में ही मुख्यतः दो तरह के खिलाड़ी होते हैं, जिसमें से एक बॉलर और दूसरा होता है बैट्समैन। जो दोनों कर ले उसे ऑलराउंडर कहते हैं, और ऑलराउंडर भी लोग एक ही गेम के होते हैं। कुछ एक लोग होते हैं जो दो या तीन तरह के गेम खेलते हों, पर यदि आपको कोई बताए कि कोई है जो एक, तीन या पांच नहीं, 10-20 भी नहीं, बल्कि 32 तरह के नेशनल और इंटरनेशनल गेम खेलते हैं, तो सुनकर आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। आप लोगों को 32 गेम के नियम भी पूरी तरह से याद नहीं होंगे, पर डेरा सच्चा सौदा के संत डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसा तो इन 32 खेलों के ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं। बचपन से खेलने के शौकीन रहे डॉक्टर MSG की खेलों में रुचि रही है और 32 गेम खेलने वाली ये दुनिया की पहली शख्सियत है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं दुनिया के सबसे प्रसिद्ध खेल फुटबॉल से। इस खेल में डॉक्टर MSG के विरोधी टीम में खेलने वाले ये खिलाड़ी नेशनल गोल्ड मेडलिस्ट हैं, पर फिर भी ये लोग डॉक्टर MSG के खेल कौशल के आगे पसीना बहाते दिखाई दे रहे हैं। इस तरह के गोल अगर असंभव नहीं तो इतने आसान भी नहीं है, पर डॉक्टर MSG के लिए ये आम बात है। बास्केटबॉल में ये नजारा कभी कभी ही देखने को मिलता है। ज्यादातर खिलाड़ी अपनी हाइट और जंप का फायदा उठाते हुए नेट तक छलांग लगाकर ही बॉल को बास्केट में डालते हैं, पर डॉक्टर MSG तो इतनी दूर से इस तरह से मुश्किल गोल करने में विश्वास रखते हैं। यही नजारा नेटबॉल में भी देखने को मिलता है।
वॉलीबॉल में भी डॉक्टर एमएसजी के सामने नेशनल और स्टेट लेवल के मेडलिस्ट खिलाड़ी हैं। पर डॉक्टर एमएसजी हमेशा वॉलीबॉल कोर्ट में एक आम खिलाड़ी की टीम के साथ उतरते हैं और दो खिलाड़ियों की भूमिका खुद ही निभाते हैं। स्विमिंग और वाटर पोलो में भी डॉक्टर साहब का कोई सानी नहीं है और बोटिंग भी डॉक्टर एमएसजी बड़े ही शौक और तन्मयता से करते हैं। डॉक्टर एमएसजी एथलेटिक्स के सभी गेम्स के धुरंधर खिलाड़ी हैं और जेवलिन थ्रो, डिस्कस थ्रो, हैमर थ्रो, रेस सहित लगभग सभी गेम्स में बारी बारी हाथ आजमाते रहते हैं। डॉक्टर एमएसजी गद्देदार घास पर 13 टन वजनी बस खींचकर अपने बाहुबल का परिचय दे चुके हैं। डॉक्टर एमएसजी कमाल के निशानेबाज भी हैं और तीरंदाजी से लेकर गन शूटिंग तक इनके निशानेबाजी के चर्चे कई जुबानों से सुने जा सकते हैं। लॉन टेनिस में डॉक्टर एमएसजी तेज सर्विस के लिए जाने जाते हैं। डॉक्टर एमएसजी गोल्फ में भी हाथ आजमाने से पीछे नहीं रहे हैं। थ्रोबॉल, टेबल टेनिस, शतरंज और साइकिलिंग जैसे खेल में भी गुरुजी विशेष रुचि रखते हैं और समय समय पर खेलते भी रहते हैं। आप जी योगा का महत्व ही नहीं जानते बल्कि उसको भली भांति करना और कराना भी जानते हैं। क्रिकेट में एक ओवर में 6 छक्के मारना कोई आम बात नहीं, लेकिन डॉक्टर एमएसजी के लिए कोई खास बात नहीं। उन्होंने कई बार ये कारनामा कर रखा है। और ये बॉलर चले और बॉल की ओर, पूजा विजाजी का शानदार शॉट, लॉन्ग ऑन के ऊपर से शानदार गगनचुंबी छक्का। एक बार फिर बॉलर चले और पूजा विजाजी बिल्कुल तैयार खेलने के लिए, एक बार फिर शानदार शॉट, हवा में लहराती हुई गेंद, बिल्कुल गगनचुंबी छक्का। एक बार फिर बॉलर तैयार हैं और पूजा पिताजी भी तैयार, यहाँ पर एक बार फिर स्टेप आउट कर गेंद हवा में, अब देखना है कि क्या होगा, 4, 6 या 8 अंपायर के इशारे का हमें इंतजार, अब देखना है कि क्या ये छक्का है या 8। जी हाँ, 8 रन, शानदार 8। यानी जो आमतौर पर छक्के की जो सीमा तय की जाती है उससे यदि कोई शॉट 1.5 गुना दूर चला जाए तो उसे 8 कहा जाता है। यही नहीं, 2020 क्रिकेट मैच की शुरुआत भी सबसे पहले संत डॉक्टर एमएसजी ने ही की थी। संत डॉक्टर एमएसजी ने हाल ही में बॉलिंग खेल में पहली बार हाथ आजमाया, जिसका परिणाम देखकर वहां हर कोई हैरान था। पहली ही बार में उन्होंने वो कर दिखाया जिसे करना बेहतरीन खिलाड़ी का भी सपना होता है। संत डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसान भारत की संस्कृति के प्रहरी भी हैं। लुप्त होते सभी ग्रामीण खेलों को अपने बचपन में उन्होंने खूब खेला और जवानी में आकर आने वाली पीढ़ियों के लिए इन ग्रामीण खेलों को सहेज कर भी रखा है। साल में 2 या 3 बार ग्रामीण खेलों की नेशनल प्रतियोगिताएं करवाई जाती हैं, जिनमें उत्तर भारत के हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, दिल्ली, यूपी और हिमाचल प्रदेश के साथ साथ विदेशों से भी खिलाड़ी भाग लेते हैं। संत डॉक्टर एमएसजी एक इंटरनेशनल कोच भी हैं और शाह सतनाम जी शिक्षण संस्थानों को कोचिंग के लिए इन्होंने खुद का खेल गांव भी बनाया है।
आप जी से कोचिंग लेकर शिक्षण संस्थानों के छात्र छात्राओं ने विश्व में धूम मचा रखी है और एशिया कप से लेकर वर्ल्ड कप तक में देश का नाम रोशन किया है। एक अनुमान के अनुसार देश के कुल पदकों का 10% हिस्सा इन शिक्षण संस्थानों के विद्यार्थियों का है। मुझे क्रिकेट खेलने का बचपन से बहुत शौक था। फिर पिताजी ने यहाँ पे 2005 में एक बड़ा स्टेडियम इंटरनेशनल स्टेडियम बनवाया। पिताजी हमारे यहाँ पे आते, घंटों हमारा मैच देखते और वहाँ पे हमारे टेक्निक और इन स्विंग, जो मैं बॉलिंग का बहुत शौक था तो मुझे स्विंग के बारे में, इन स्विंग में बहुत दिक्कत होती थी, मुझे इन स्विंग की ग्रिप मुझे बताते और आउट स्विंग कैसे करनी है सभी टेक्निक बताते। फिर 2013 में मुझे अंडर 19 इंडिया में सिलेक्ट हुआ और मैं अकेला बॉलर ऐसा था जो अंडर 19 इंडिया में अकेला इन स्विंगर था और काफ़ी वहाँ पर अच्छी परफॉर्मेंस रही इंडिया के लिए खेलते हुए। डॉक्टर सेंट एम एस जी का धन्यवाद करना चाहूँगा कि जो कुछ हम आज हैं, हम 10 से 12 बच्चे हम जूडो के हैं यहाँ, जूडो सैम्बो टगोहवार मल्टी टैलेंटेड पिताजी ने बनाया है डॉक्टर सेंट एम एस जी ने, तो हम उनका धन्यवाद करना चाहते हैं जो कुछ है हम आज उन्हीं की वजह से हैं। जोश में पूरे होश में चलते हैं देश लिए, चलते हैं देश लिए। जोश में पूरे होश में चलते हैं देश लिए, जोश में पूरे होश में चलते हैं देश लिए पूरी शान से। जब हमने स्कूल ज्वाइन किया था हम बहुत ज्यादा छोटे छोटे थे और उस टाइम हमें स्केटिंग के बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं था। हम जितने भी अवार्ड्स जीते हैं सेंट डॉक्टर एमएसजी की सुपरविजन में जीते हैं। पहले मैं आपको अपने अचीवमेंट्स के बारे में बताना चाहूँगी। हमने एशियंस 7 बार खेला है और उसमें से 4 बार हमारा एशियंस में गोल्ड, 2 बार सिल्वर और 1 बार ब्रॉन्ज आया है और बहुत बार हमने वर्ल्ड कप में भी पार्टिसिपेट किया है। थैंक यू अप्पा जी, आपने हमें बहुत कुछ सिखाया है। तो हम एक बार जैसे वॉलीबॉल कोर्ट में खेल रहे थे, आप जी ग्राउंड में आए, आपने सिखाया भाई ऐसे करके ट्विस्ट करना है, फ्लोटिंग सर्विस है, ये 3-4 सर्विस के नाम ले दिए अपा जी आपने। हमें ये भी नहीं पता था कि गेम क्या होता है और बॉल पकड़नी कैसे है, फिर आपने बताया ट्विस्ट करना है, इस एंगल पे मारना है और मतलब हर चीज़ आपने सिखाई। तो हमारी 3 प्लेयर्स की सिलेक्शन हुई इंडिया के लिए, वो सिर्फ इसलिए हुई कि तुम्हें ये टैक्टिक्स या टेक्निक कौन सिखाता है और उसके बेस पे पिताजी हमारी सिलेक्शन हुई और उसके बाद जो जूनियर्स और ऐसे हम जुटते चले गए। फिर हमेशा उन्होंने यही पूछा कि कौन प्रोफेशनल कोच है, कौन क्या सिखाता है, हमेशा यही बोला कि पापा कोच हैं, वही ऐसी टैक्टिक्स देते हैं और हमारे साथ खेलते भी हैं। और पिताजी थैंक यू, आपने सब कुछ दिया। पापा जी ने हमें ऐसी टेक्निक्स बताई कि कोई भी कोच दुनिया का उसके बारे में नहीं बता सकता। और दूसरे भी हैरान होते हैं कि बैक बेंडिंग के लिए ये वाली एक्सरसाइज बिल्कुल ही नहीं हो सकती और जब हम वो एक्सरसाइज करते हैं और बिल्कुल ही परफेक्ट बैक बेंडिंग, स्ट्रेचिंग, बैलेंस सब कुछ बनता है। पिताजी की रहमत से 6 एशियन और 8 वर्ल्ड कप जीत चुके हैं जिसमें हमारे वर्ल्ड कप में 23 गोल्ड हैं और 19 सिल्वर हैं, 19 ब्रॉन्ज हैं और एशिया में 8 गोल्ड हैं और 30 सिल्वर हैं और 17 ब्रॉन्ज मेडल हैं, जो सिर्फ और सिर्फ हमारे पापा को डॉक्टर एम एच जी की बदौलत ही हैं। जोश में पूरे होश में चलते हैं देश लिए, चलते हैं देश लिए। जोश में पूरे होश में चलते हैं देश लिए, जोश में पूरे होश में चलते हैं देश लिए। और अंत में भी आपके चौंकाने के लिए बहुत कुछ बाकी है। जब हम आपको बताएंगे कि 32-32 नेशनल गेम्स खेलने वाले अंतर्राष्ट्रीय कोच डॉक्टर एम एस जी खेलों के जनक भी हैं, तो आप खुद अपनी उंगलियां चबाने पर मजबूर हो जाएंगे। जी हाँ, ये सच है। क्रिकेट, बेसबॉल जैसे आधुनिक गेम्स के साथ गिल्ली डंडे का मिश्रण करके आप जी ने एक नया गेम इजाद किया है और इसको गुल स्टिक का नाम दिया है। ये गेम उत्तर भारत में खासा लोकप्रिय भी हो चुका है और इसके कई क्लब भी बन चुके हैं।
डॉक्टर एमएसजी ने एक गेम और डिजाइन किया है जिसका नाम रुमाल छू रखा है। इस खेल में कबड्डी, कुश्ती, जूडो के साथ साथ ग्रामीण और पारंपरिक खेल रुमाल छू का मिश्रित रूप दिखाई देता है। इस गेम में रेफरी या अंपायर की जगह खेल पंच और थर्ड अंपायर की जगह खेल सरपंच निर्णायक भूमिका में होते हैं। ये रुमाल छू भी लाखों लोगों का पसंदीदा खेल है और इसके भी इंटरनेशनल लीग मैच हो चुके हैं। आखिर में मैं भी वही सोच रहा हूँ जो आप सोच रहे हैं कि एक इंसान में इतनी खेल प्रतिभा कैसे हो सकती है। और आपको बता दें कि आज हमने सिर्फ खेल क्षेत्र से जुड़ी उनकी प्रतिभाओं का संक्षेप में जिक्र किया है। ऐसे ही और बहुत सारे क्षेत्र हैं जिनमें डॉक्टर एमएसजी ने सफलताओं के बहुत सारे झंडे गाड़े हैं। उन विश्व कीर्तिमानों और दूसरे क्षेत्रों की जानकारी के लिए फिर कभी मिलते हैं। आज के एपिसोड में बस इतना ही। जी हाँ, इसे एपिसोड ही कहेंगे क्योंकि बहुत सारे चीजें हैं अभी और भी बाकी हैं। आप बैठ जाइए, एक बार प्लीज बैठ जाइए। आज हमारे बीच में भाजपा भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष श्री श्याम जाजू जी हैं और ये दिल्ली और उत्तराखंड राज्य के प्रभारी भी हैं। अब वो पूज्य गुरु जी को उनकी समाज सेवा और आज उनके जन्मदिन पर शुभकामनाएं देना चाहते हैं। एक बार जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए हमारे बीच में भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष श्री श्याम जाजू जी, जो कि दिल्ली और उत्तराखंड राज्य के प्रभारी भी हैं। वो पूज्य गुरु जी को यहाँ जी। और हम श्याम जाजू जी हमारे साथ सफाई महाभियान में भी जुड़े थे और कऊ मिल्क पार्टी जी उसमें भी इन्होंने हस्ताक्षर के साथ हम लोगों ने शुरुआत की थी। तो गौ माता के लिए श्री श्याम जाजू जी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भाजपा पूज्य गुरु जी को शोल उड़ाकर उनके आज जन्मदिन की बधाई दे रहे हैं। श्री श्याम जाजू राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी। और गुरुजी भी टोकन ऑफ लव श्याम जाजू जी को दे रहे हैं राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी। और श्याम जाजू जी यहां अपने विचार भी रखना चाहते हैं। आज गुरुजी के जन्मदिन के पावन अवसर पर, भारत के स्वतंत्रता दिन के अवसर पर मैं मनपूर्वक शुभकामना देने के लिए आया हूं। मैं बड़ा प्रभावित हूं, इतने बड़े पैमाने पे जनसमुदाय यहां पर उपस्थित है, अनुशासित है और गुरुजी पर श्रद्धा लेकर उनसे प्रेरणा लेने के लिए यहां पर आए हैं। गुरुजी के साथ दिल्ली के कार्यक्रमों में शरीक होने का मौका मुझे मिला है। उनका स्वच्छता अभियान, उनका बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान, सामुदायिक विवाह अभियान, नशा मुक्ति का अभियान, गुरुजी जो बोलते हैं वो करते हैं और जो करते हैं वो ही बोलते हैं। गुरुजी के चरणों में मैं कोटि कोटि प्रणाम करता हूं। इसी प्रकार की प्रेरणा वो पूरे समाज को देते रहे
और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को बहुत अच्छा समर्थन देने का काम, आशीर्वाद देने का काम गुरुजी के माध्यम से होता है, इसलिए उनको भी धन्यवाद देता हूँ। प्रणाम जी, बहुत आशीर्वाद, बहुत स्वागत, आशीर्वाद। तो ये थे हमारे साथ श्री श्याम जाजू, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष। थैंक यू सर, स्वागत आपका बहुत बहुत। डेरा सच्चा सौदा परिवार की तरफ से आपका बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन। थैंक यू वेरी मच। तो कार्यक्रम अब आगे बढ़ेगा, तो आप सबसे हाथ जोड़ के विनती है कि आप बैठ जाइए। अभी बहुत सारी प्रस्तुतियां, बहुत सारी चीजें आने वाली हैं, और जिस चीज का इंतजार हर किसी को है, क्या इंतजार है आपको हमारा जी? अभी खाना शायद अभी चल रहा होगा, एक बार खाना कोई रह रहा है तो हाथ हिलाए। बहनों की तरफ तो सबने खा लिया, भाइयों की तरफ कोई रह गया हो तो हाथ हिलाए। लो जी, आपको कहा था ना कि पिछली बार जनवरी में 2.5 करोड़ लोग थे और 51 मिनट में खाना खा गए थे। अब मिनट कितने हुए ये तो आप, हमने चेक नहीं किया, लेकिन सबने खाना खा लिया है। और वो जो आप चाह रहे हैं, तो हमें लगता है अभी कुछ प्रोग्राम देख लेते हैं, हैं जी जी, उसके बाद आपको जरूर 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 जी। तो लेडीज एंड जेंटलमैन, आज की शाम को आगे बढ़ाने के लिए मैं मंच पे आमंत्रित कर रहा हूं एक फायर एक्स डांस लेकर उत्तर प्रदेश राज्य की तरफ से। फायर के साथ स्टंट करेंगे, फायर के साथ डांस करेंगे, एक अनूठी कला के साथ यहां आ रहे हैं फायर एक्स डांस। प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर। आज की शाम को और खूबसूरत बनाने के लिए आपने देखा कि देश विदेश से परफॉर्मेंसेस आज यहां हो रही है। वर्ल्ड का बिगेस्ट कल्चरल फेस्टिवल यहां चल रहा है, जिसमें आपने ट्रेडिशनल पारंपरिक डांस, वेस्टर्न डांस, स्टंट्स, हरदंगेज करने वाले करतब आपके सामने चल रहे हैं। बहुत कुछ अभी आने वाला और भी है, आप दिल थाम के बैठ जाइए। अभी आपके सामने यूपी की तरफ से एक फायर एक्ट जी, और उससे पहले आए फायर एक्ट आ जाओ, आप सेटिंग करो। 10 अगस्त को 10 लाख लोग थे तो 18 मिनटों में खाना खिलाया गया। 11 अगस्त को 25 लाख थे 25 मिनट, और 12 अगस्त को 70 लाख लोग थे 40 मिनट में खाना। 13 अगस्त को 80 लाख लोग थे 38 मिनट में खाना, और 14 अगस्त यानी कल 1 करोड़ से ज्यादा लोग थे तो 26 मिनट में खाना खिला दिया था, क्योंकि सेवादार भी तभी बढ़ते चले जा रहे हैं रोज। तो आज का रिकॉर्ड अभी आया नहीं है, तो ये रिकॉर्ड भेजा था इन्होंने। जी यूपी के वो लोग आ जाएं जी। जी हाँ, जोरदार ताली से स्वागत कीजिए। तो यूपी की तरफ से एक फायर डांस लेकर आ रहे हैं, जोरदार तालियां। म्यूजिक
तो ये था यूपी की तरफ से एक फायर डांस. प्लीज पुट डांस टुगेदर फॉर दिस एक्ट. चलिए आपको फिर ले चलते हैं हिप हॉप की दुनिया में. और हिप हॉप की दुनिया में अपना नाम पूरी दुनिया में कमा चुके उस ट्रुप को एक बार फिर बुला लेते हैं जो इंडियाज गॉट टैलेंट और अन्य मंचों पे, रियलिटी टीवी शोज के अन्य मंचों पे अपने डांस की धमक दिखा चुके हैं. तो लेडीज एंड जेंटलमैन, पंजाब राज्य की तरफ से पेश है इंडियन हिप हॉप ग्रुप. जोरदार ताली से स्वागत कीजिए. Music. Ha! Pussy money, we got all that. Nigga talk shit, get your head cracked. Round with the racks, thing on my lap. Steal your bitch, call it hijack. Hijack, hijack. Pussy money, we got all that. Nigga talk shit, get your head cracked. Stay your bitch, call it hijack. Hijack, hijack. Pussy money, we got all that. You niggas swear you with the fuck shit. Tell it's time to get buck. A lot of talk, no nuts. It ain't how it's raised. Send packs, catch fade. Stay on the move, or catch strays. Five on the go. Money get low. Bro, I ain't afraid of that. Cause if I made a meal one time, shit, it's no question I can make it back. That's on the game. Brody, what up? Drunk laughing at the niggas we cut. And how they out here politicking. But ain't nobody but they mama listening. That's on the game. It's hot out here. Seem like everybody getting shot out here. Ex bitch stalking my post. Shit, what you looking for? Shot out here? Get lost. They love my sauce. The way I say R. They love my talk. California rapping. Lord's my weapon. Never count my money before I count my blessing. Just made a left on Western. Got a green chili from Ramona's though. See a mark nigga out my side eye. You think I ain't tripping, nigga? Do your thing. It's hot out here. Girl, you thought we didn't know you was a bop out here? What? Giving niggas tops, had enough plots to have niggas run up in my house out here? Ooh. Better watch yourself. Better watch yourself. Bro, I ain't playing. Better watch yourself. Better watch yourself. Ooh. बहुत ही खूबसूरत हिप हॉप एक्ट यहाँ पर किया. हिप हॉप डांस बहुत पावरफुल डांस होता है. तो हम आपको लिए चलते हैं सीधे एक और पारंपरिक डांस की तरफ. आपने पंजाब का कल्चर देखा, आपने हिप हॉप डांस देखा, आपने फायर एक्ट देखा, आपने
बैलेंस देखा तो सीधे महाराष्ट्र का वो डांस जो पूरी दुनिया में फेमस है। जी हाँ लेडीज एंड जेंटलमैन, एक फेमस डांस फॉर्म भारत की, महाराष्ट्र की, उसे सीधे महाराष्ट्र से लेकर आ रहे हैं हिमाचल राज्य की तरफ से। पेश है लावणी डांस। बारा
जी हाँ, बहुत ही बेहतरीन डांस परफॉर्म किया लावनी। बहुत मुश्किल डांस होता है, वन ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट डांस इन द वर्ल्ड, और उसको लावनी एनर्जी और वो पूरी एनर्जी के साथ यहाँ महाराष्ट्र का डांस हमने देखा। तो चलिए एक बार फिर इंडियाज गॉट टैलेंट सीजन 7 के फाइनलिस्ट और अपने कंटेम्प्रेरी और लिफ्ट से मशहूर पपई और अंतरा को दोबारा बुला लेते हैं। जी हाँ, जोरदार ताली से स्वागत कीजिए हरियाणा राज्य की तरफ से पपई और अंतरा, एक बार फिर एक कंटेम्प्रेरी डांस फॉर्म लेकर आपके सामने। म्यूजिक नहीं अभी, music.